अच्छा बहुत अच्छा अच्छा नाम पाया है आपने, आपका श्री राम कृष्णा कॉलेज स्वागत है। कहाँ किस शहर में है? हाँ, मैं एक्चुअली सूरत से, सूरत से, सूरत नहीं, श्री गुजरात। राम कृष्णा कॉलेज कहाँ पर है? ये सूरत में है सर। ओ थैंक यू ओके ओके। बहुत अच्छा। सॉरी हम साहब, जी थोड़ा लेट हो गए। हाँ बिल्कुल, हमारे ये चंदेश्वर खान साहब भी आ गए अब बहुत बहुत श्रुति में। धन्यवाद सबको बुलाना। हाँ, श्रुति मैन अपना इंट्रोडक्शन सबका दे दें, तब चंदेश्वर खान साहब का अमृत वचन सुनेंगे और उसके बाद प्रोग्राम शुरू करेंगे। श्रुति मैम प्लीज इंट्रोड्यूस। यस सर, गुड इवनिंग ऑल ऑफ यू। गुड इवनिंग, ओके, नाउ गॉड आई ब्लेस एम, यू। यस सर, यस, नाउ आई इंट्रोड्यूस डॉक्टर गोपाल गोपाल जी सर। ही डिड पीएचडी फ्रॉम जेएनयू स्पेशल सेंटर फॉर मोलिकुलर मेडिसिन एआरटी फर्स्ट डॉक्टर डीएस कोठारी पीडीएफ सीएसआईआर एनआईटी जेआरएफ क्लियर्ड 6 अदर नेशनल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस फास्ट ट्रैक यंग साइंटिस्ट 9 ईयर्स ऑफ टीचिंग एंड 15 ईयर्स ऑफ रिसर्च एक्सपीरियंस इन रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी एंड मोलिकुलर बायोलॉजी 9 पब्लिकेशंस विथ लेस देन 500 सिटेशंस ऑथर ऑफ 2 बुक्स वन केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स फॉर बायोलॉजिस्ट एंड 2 JNU CEEB एंड IIT जाम बायोटेक्नोलॉजी सॉल्व्ड अ पेपर एंड मॉडल क्वेश्चन लेस देन 160 इन्वाइटेड लेक्चर्स सेशंस इन डिफरेंट सेमिनार्स विजिटिंग लेक्चर्स कोऑर्डिनेटर नेटवर्क ऑफ बायोटेक्नोलॉजी कैपेसिटी बिल्डिंग सेल साउथ गुजरात वेरी कंडक्टेड गुड, 70 Conducted 70 batches of online certificate course in recombinant DNA technology and 8 batches of online course in basics of genomics and proteomics. And participants were from all over India and outside India also. Conducted several batches of online and offline workshop on chemistry and mathematics for biologists. Working on GSBTM funded research project on plastic degrading recombinant enzyme. Thank you. Welcome, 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 Gopal ji, and thank you, Shruti, for nice introduction of Gopal ji. Gopal ji has made his important place in his scholar list, and our chief guest and special guest know him. And he has done so many work, and he has written books also. So warm welcome to Gopal ji, and Gopal ji has expressed his willingness to say something in our webinar, and he contacted me, so I took the opportunity of introducing Gopal ji, and warm welcome to Gopal ji. बहुत बहुत स्वागत है। हम लोग सब कोई आपके इस वेबिनार को बहुत ध्यान से सुनेंगे और फूड के बारे में जानेंगे। थैंक यू सर, थैंक यू श्रुति। नेक्स्ट श्रुति ओके, मैम। नाउ आई इंट्रोड्यूस डॉक्टर स्वरंजीत सिंह सर। हिज नेम इज लिस्टेड इन टॉप 2% ग्लोबल साइंटिस्ट फॉर 4 consecutive ईयर्स सर्वड इन MTCC एंड जीन बैंक नाउ द फर्स्ट IDA इन इंडिया। He is a member in WFCC committees. He is president MBSI Chandigarh Tri-City, Nagaland, Ladakh, Manipur, Arunachal Pradesh. Member Task Force National Biodiversity Authority Chennai. He awarded Loyola Environment Award. Former head Environment Biotechnology and Microbial Biochemistry CSIR IIM Tech then Fellow National Environment Science Award, Life Science Achievement Awards 2022 by Xavier's College Ranchi, Life Science Achievement Award 2023 by Skuluni University Solon. His publications are in
high impact factor journals and the articles are highly cited in the literature and cited approximately 20,000 times. Thank you. Welcome, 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 Dr. Swarnjeet ji. We have got one another great scholar guardian in our webinar group, and we want that in our every webinar you should present and bless us. So we are very happy and we are very lucky to get you, sir. Very Thank lucky you. To get you, sir. Swarnjeet sir, you very warm much, welcome. Warm Thank welcome, you. Sir. Thank warm you. Welcome. Thank you, Shruti. And next. Now I introduce Dr. Ajay Kumar Srivastava. Dr. Ajay Kumar Srivastava is an associate professor and head of Department of Botany at Xavier's College, Ranchi, Jharkhand. Sir has served as a coordinator in charge of the Integral Quality Assurance Cell of Xavier's College, Ranchi. He has served as the president of the entire Jharkhand chapter of Microbiology Society India. He is currently designated in the position of Executive Convener of Microbiology Society India. Welcome, sir. Welcome. Thank you, sir. Ajay Saab has not come perhaps. Ajay Srivastava Saab is not in the list today. He is not present, but his contribution can be remembered, and I will be ringing just now to invite him to come to the webinar session. So he is a great man, no doubt, in St. Xavier's College in Ranchi. He is working as head of the Department of Botany. So I will ring just now. Okay, thank you. And next, Dr. Srivastava, Dr. Shailendra Srivastava. Okay, Shruti. Yes, sir. Can I introduce Shailendra Srivastava, sir? Yeah. Okay. Dr. Shailendra Kumar Srivastava is well qualified and experienced in development sector. He has done PhD in management, MBA, MCom, LLB, and certificate in journalism from BBC. Further, he is TOT certified in various thematic areas. He is TOT certified in various thematic areas of drinking water, sanitation, Panchayati Raj, disaster management, community participation, women and child development, rural poverty, alleviation, TB, HIV, AIDS, etc. Dr. Srivastava has wide exposure of carrying out government programs for capacity building, training, TNA, model development, project implementation, monitoring, and evaluation in various states as director and team leader. Dr. S.K. Srivastava has experience of about 25 years in development sector. He has wide exposure of working personally in many districts of 22 out of total 28 states in India. Presently, Dr. S.K. Srivastava is a director of a well-recognized training and research institute known as Support for Implementation and Research, Lucknow. SIR is a key resource center of Ministry of Jal Shakti, Government of India. Welcome, S.K. Srivastava, sir. Welcome, welcome, warm welcome to S.K. Srivastava, sir. And we were dreaming, I was dreaming for, since long to invite Dr. Srivastava, and Dr. Srivastava has given his valuable time to us also. He is a very busy man, and I have worked with him, and he is very dynamic and positive person. So warm welcome to Dr. Shailendra Srivastava. We are lucky to get you. Thank you, sir. Thank you, sir. Sir, Guru Vandana karte, sir. One minute, sir. Now I introduce Amita Prasad, sir. He is consultant faculty by part Tata Institute of Social Sciences, Patna. Support for Implementation, Lucknow, and others, Doordarshan speaker. Ex-faculty cum course director cum deputy director of BIPRAT. Welcome, Amitabh, sir. Thank you.
थैंक यू एंड गॉड ब्लेस यू श्रुति, यू हैव गिवन नाइस इंट्रोडक्शन. आई वेलकम डॉक्टर उमेश कुमार ऑल्सो, डॉक्टर जनार्दन जी ऑल्सो एंड ऑल पर्सन्स हु आर प्रेजेंट हियर. ओके सो नाउ आई विल रिक्वेस्ट नागेश झा सर. नागेश झा जी गुरु बन गए. थैंक यू सर. थैंक यू. गुरुर् ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वराय गुरुर्साक्षात् परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः. अखंड मंडलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः. अज्ञान तिमिरांधस्य ज्ञानांजन शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः. थैंक यू. दिस इज इन द ऑनर ऑफ द रिसोर्स पर्सन ऑफ द सेशन. ही इज द गुरु ऑफ द सेशन. थैंक यू. थैंक यू. थैंक यू. थैंक यू सर. थैंक यू. अपने वातावरण को बहुत शुद्ध बना दिया. और अब मैं अपने प्रसाद साहब जब आएंगे तब प्रसाद साहब की अमृत बाणी सुनेंगे, लेकिन अभी उनकी जगह चंद्रेश्वर खान साहब की अमृत बाणी से हम लोग अपना आज का प्रोग्राम शुरू करें. तो खान साहब जी धन्यवाद. अमिताभ जी इट्स अ रियली a conclave of scholars and more so the doers. We have witnessed the wisdom and knowledge of Dr. Swaranjit Singh ji, Dr. Shailen Srivastav ji, Dr. Ajay Srivastav ji. We are very, very fortunate that Dr. Gopal, a very, very accomplished person, will be on the aspect which has become so relevant. It was always relevant and it has saved the civilization. But jisko bolte hain ke vartman ke bhautikvadi chakachond mein hum un mool baaton ko bhool gaye jo जिसने हमारा आमूल चूल परिवर्तन किया था. ऐसा नहीं कि ज्ञान का अभाव रहा है, लेकिन इच्छा की कमी दूर अवश्य रही है. और ये स्थिति ये बताता है कि ज्ञान दूर कुछ क्रिया भिन्न हो, इच्छा क्यों पूरी हो, एक दूसरे से न मिल सके, यह विडंबना है जीवन. तो देयर आर मेनी कॉम्प्लेक्स. There are many dilemmas, many conflicts which we have created ourselves. But if we will take the learning which will be coming from Dr. Gopal, Dr. Swaranjit Singh, Dr. Shailen Srivastav, amongst the speakers, and as Amitabh ji has very rightly said, that the discussion which will take place, we are very, very fortunate that Dr. Janardhan Sahab is also with us, a legendary personality who has devoted his life for the cause of upliftment of many kind of things, and many of the pioneering work in Bihar has been done by him. So today, Dr. Gopal, you have traveled all over the world. You have got the tremendous kind of wisdom, knowledge, acumen, and know-how that your psyche and personality, I could clearly see it because I had been through and through in the field of trading and human resources and visiting Professor to XLRI and other places. So we are delighted
हम डिलाइटेड इसलिए हैं कि आप जिन चीजों पर लाइट डालेंगे, जिन चीजों पर प्रकाश डालेंगे, वो आज की हमारी सबसे बड़ी हम कहीं से दूर चले गए और दूर जाना ये कल्चर और सिविलाइजेशन के लिए, सभ्यता और संस्कृति के लिए रहेंगे, क्योंकि जब जब मानवीय प्रवृत्ति पर नियंत्रण नहीं रहा है तो वो संस्कृति की ओर नहीं जा करके वो विकृति की ओर फोकस चला जाता है। और आप जैसे मूर्धन्य विद्वान का आगमन, उनका जिसको प्रोएक्टिव अप्रोच बोलते हैं, प्रोएक्टिव अप्रोच बोलते हैं, उस हिसाब से काम को करना एक प्यार भरी आशा कल के लिए। हम लोग ये बोला करते हैं, अमिताभ जी को बहुत बहुत धन्यवाद, उन्होंने अमृत वचन का कहा। और वास्तव में आपके देखिएगा कि अमृत हमारे इर्द गिर्द में होता है, वो अमृत वाला आयु की अमृत वाला नहीं, गुणों के अमृत वाला। लेकिन कई दफा उस अमृत की तरफ, उस अमर वेल की तरफ हमारा ध्यान नहीं होता। आज जो डॉक्टर्स और विद्वानों का ट्रायो है या चतुर्पथ है, ट्रायो तो मैं मुझे देख रहा हूँ, डॉक्टर गोपाल हो गए मुख्य वक्ता, डॉक्टर स्वर्णजीत सिंह जी लेजेंडरी पर्सनालिटी अगेन चीफ स्पीकर एंड चैलेंज डॉक्टर चैलेंज एंड डॉक्टर अजय श्रीवास्तव हु मे ज्वाइन इन ड्यू कोर्स ऑफ द टाइम। तो चूंकि समय हो गया है तो आपके समय में से मैं समय नहीं लेना चाहूँगा, हम अपने आप के सहित आप सबों से आग्रह करेंगे कि जो विषय है ये बड़ा प्रभावशाली है। विषय हमेशा प्रभावशाली होता है, पत्ता प्रभावशाली है, नौकरी के बारे में जानकारी में प्रभाव पड़े और हम अपने स्वभाव का ही पता नहीं चल रहा है। और जहाँ स्वभावों का परिमार्जन होता है वहाँ नए नए भाव उत्पन्न होते हैं और तब हमें लगता है कि हमें अभाव नहीं। तो आप हमें उस दुनिया में, ज्ञान और कर्म की उस दुनिया में ले चलें जो हमें वो चीज प्रदान करेगा, वो आनंद प्रदान करेगा, वो हैप्पीनेस देगा जो सबकी आकांक्षा है, इच्छा है, प्रतीक्षा है। तो थैंक यू वेरी मच, वेलकम टू ऑल, वेलकम टू आवर इलस्ट्रेटेड स्पीकर्स, those who have given their time and energy for the cause of the upliftment of the people who are interested in their development. And with this, may I now request you to take us to a journey of I will call it the land of Savannah, the monk who sold Ferrari. In that book, there is it has been said that if we do these kind of things, then we may go in a place of bliss. So kindly, Amitabh ji, kindly proceed so that we are also witnessing and becoming the part of that great bliss. So the land of knowledge. बहुत बहुत धन्यवाद, आभार प्रारंभ में ही, और इसको हम लोग देखते हैं अमिताभ जी, तो आप आगे बढ़े, बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सर, थैंक यू फॉर योर अमृत बानी। और मैं अब गोपाल जी से रिक्वेस्ट करूंगा कि अपना ये शुरू करें और हम लोगों को ये फूड के बारे में जो बताना चाह रहे हैं, किस तरह से ये हम लोगों के लिए लाभदायक है और इससे क्या क्या नुकसान है, क्या क्या ये है, ये सारी चीजें बताने का कष्ट करें। एंड वी आर वेरी गुड टू लिसन टू योर वैल्यूएबल प्रेजेंटेशन। तो गोपाल जी वेलकम। मेरी स्लाइड विजिबल है? मेरी स्लाइड दिख रही है सर? बिल्कुल भी दिख रही है, बिल्कुल दिख रही है। थैंक यू वेरी मच सर फॉर
फॉर गिविंग मी अपॉर्चुनिटी एंड आई एम नॉट वेरी, जैसा आपने बताया कि मैं सर्वज्ञ नहीं हूँ, मैं बहुत अल्पज्ञ हूँ. मैं जो है कोशिश करूँगा कि बहुत सिंपल वे में जितना हमने सीखा है वो डिस्कस करूँ आप लोगों से. बट ये लेक्चर नहीं होगा, ये टू वे इंटरेक्शन होगा. हम चाहेंगे कि जहाँ भी आपको लगे कि रोकना है या जानना है तो उसे आप पूछें. सो अगेन आई यू कैन से हार्टली वेलकम ऑल द डिग्निटरीज फॉर ज्वाइनिंग दिस सेशन. आई एम नॉट टेकिंग नेम ऑफ एनी एंड आई एम थैंकफुल टू माय टीचर प्रोफेसर विद्यानाथ झा हु हैज इंट्रोड्यूस्ड मी टू अमिताभ सर. And this is very good initiative. Recently, 2 days before, I have appealed to all the retired professor to disseminate their knowledge through digital platform, because there are so many digital platforms available where no need of any investment. पुराने time में क्या होता था, classroom होना चाहिए, chalk pencil होना चाहिए. Nowadays, if you wish to disseminate your knowledge, there are several digital platforms available. I guide teachers and students also how to use the digital platform like Google Meet or YouTube में कैसे डालना है, या Zoom का use कैसे करना है, या blogging कैसे करना है. So it's very good initiative of Amitabh sir and his team to spread the knowledge, to disseminate the knowledge, whatever knowledge available. And I'm native of Darbhanga and nowadays I'm here at Darbhanga. I'm talking from my room. Whenever you are facing any fluctuation in internet, you are not able to listen to me, then you can call me. क्योंकि मुझे नहीं पता चलेगा कि आप सुन रहे हैं या नहीं सुन रहे हैं, है ना? Hello. मेरी आवाज आ रही है clearly? बिल्कुल आ रही है, बहुत अच्छी आ रही है. आपका स्लाइड गोपाल जी, आप हमारे कृष्ण भगवान हैं, बहुत अच्छा बोल रहे हैं. थैंक यू सर, थैंक यू. सो हम बहुत सिंपल वे में चलेंगे और बहुत जार्गन, टेक्निकल जार्गन यूज नहीं करेंगे ताकि सबको समझ में आए. अवेयरनेस जरूरी है. सो आज जो हम डिस्कस करेंगे जीन और जीनोम के बारे में थोड़ा सा, क्योंकि सीधे जेनेटिक मॉडिफिकेशन पढ़ाएंगे तो हो सकता है कुछ लोगों के लिए डिफिकल्ट हो. देन जेनेटिक मॉडिफिकेशन, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म क्या है, जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड क्या है, वाई टू डेवलप, क्यों उसकी जरूरत है, एंड कैसे डेवलप करते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट, एंड कुछ सक्सेसफुल एग्जाम्पल्स डिस्कस करेंगे, एंड देन ग्लोबल सिनेरियो क्या है वो, एंड देन लिमिटेशंस और एप्रिहेंशंस वो डिस्कस करेंगे. दैट इज ओवरऑल टुडेज सेशन. सो नाउ वी आर स्टार्टिंग विद जीन एंड जीनोम. सब लोग जीन के बारे में जानते होंगे. सो जीन एक समझिए कि यूनिट है, डीएनए का सिक्वेंस है जिसमें सारे इंफॉर्मेशन होते हैं, एंड वही जीन हर कैरेक्टर लिविंग ऑर्गेनिज्म के जो जीवन है उसमें जो भी गुण है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल जीन होता है. और एक ऑर्गेनिज्म में मल्टीपल जीन्स होते हैं, जैसे आदमी में 25,000 जीन है. हमारे सेल के न्यूक्लियस में टोटल जेनेटिक मटेरियल है 3 बिलियन बेस पेयर, एंड उसमें 25,000 के आसपास जीन है. और एक जीन ऐसा माना जाता है, कभी कभी मल्टीपल जीन भी एक कैरेक्टर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, लेकिन हम ये मानते हैं एक जीन एक कैरेक्टर के लिए, लिविंग ऑर्गेनिज्म के कैरेक्टर के लिए रिस्पॉन्सिबल है. तो आप देख सकते हैं कि न्यूक्लियस में टोटल जेनेटिक मटेरियल न्यूक्लियस में है, उसमें मल्टीपल जीन्स हैं क्रोमोजोम में, और वो जो जीन है एक एक जो सेगमेंट्स होता है जो फंक्शनल मॉलिक्यूल को प्रोड्यूस करता है उसको जीन बोलते हैं. तो वहां से ये प्रोटीन बनाया गया, एंड प्रोटीन इज एक्चुअली फंक्शनल मॉलिक्यूल. मतलब कि जीन में इंफॉर्मेशन होता है लेकिन वो अल्टीमेटली प्रोटीन के रूप में जब फॉर्म होगा देन वो फंक्शन शो करेगा, नहीं तो वो डोरमेंट स्टेज में होता है. सारे जीन जो हमारे में 25,000 जीन है, 21,000 से 25,000 माना जाता है, स्टिल वी आर नॉट एबल टू काउंट. इंटायर साइंटिफिक कम्युनिटी दे आर नॉट सर्टेनली से दैट कि 25,000 ही है. एंड हम आपका मैसेज नहीं देख रहे हैं चैट बॉक्स में. इफ समवन इज रेजिंग हैंड और समवन विश टू आस्क, आप अनम्यूट करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं किसी भी स्टेज में, क्योंकि ये टू वे इंटरेक्शन होना चाहिए. सो ये आप देखिए कि टोटल जेनेटिक मटेरियल है, उसमें से बहुत सारे जीन है जो प्रोटीन को कोड कर रहे हैं.
और वो प्रोटीन फंक्शन को कंट्रोल करता है, लिविंग ऑर्गेनिज्म के फंक्शन को कंट्रोल करता है। इसीलिए आप देखेंगे कि आदमी के बच्चे सिर्फ आदमी होते हैं, जानवर के बच्चे जानवर, प्लांट के बच्चे प्लांट, क्योंकि उसमें उसके जायगोट में जो इंफॉर्मेशन है वो डेवलप होकर के उसी टाइप का ऑर्गेनिज्म बनाएगा, है ना। सो आप देखिए कि वो इंफॉर्मेशन जो डिकोड होता है, वो इंफॉर्मेशन उसका लैंग्वेज जो है सिर्फ चार लेटर का लैंग्वेज है, जीन का लैंग्वेज उसमें जो लेटर है वो सिर्फ चार लेटर है। चार ही लेटर का मल्टीपल परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन से बहुत टाइप के कोडोन्स बनते हैं और वो अल्टीमेटली ट्रांसक्राइब होकर के mRNA बनाता है, मतलब एक मीडिएटर है, इसके थ्रू लास्टली प्रोटीन बनता है। इसमें जो इंफॉर्मेशन है DNA में, वो इंफॉर्मेशन कोडेड है ATGC ये चार लेटर के फॉर्म में, वो अल्टीमेटली ये अमाइनो एसिड के फॉर्म में प्रोटीन बनाता है। प्रोटीन इज नथिंग अगेन अमाइनो एसिड का पॉलीमर है, लेकिन उसका जो थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर होगा वो उसके गुण को, वो उसके फंक्शन को डिटरमाइन करेगा। यह फंक्शन जो है वो उसके थ्री डायमेंशन के ऊपर में डिपेंड करेगा, मतलब जैसा प्रोटीन आप में होगा वो उस कैरेक्टर को। मान लो आपका इंजाइम नहीं बन रहा है डाइजेस्टिव इंजाइम, तो डाइजेशन में प्रॉब्लम होगी। आपका इंसुलिन नहीं बन रहा है तो डायबिटीज हो जा रहा है। किसी का ग्रोथ हार्मोन नहीं बन रहा है तो नाटा हो जा रहा है। मतलब हर कैरेक्टर के लिए जीन है और वो अल्टीमेटली प्रोटीन बनाता है, उससे वो फंक्शन शो करता है। प्रोटीन में भी स्ट्रक्चरल प्रोटीन में भी इंजाइमेटिक प्रोटीन हो सकते हैं, मतलब कि जीन में ही सारे गुण छुपे हुए हैं। मतलब आपको कोई गुण, कोई कैरेक्टर किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म में नहीं है और आपको डालना है। अगर उसका करस्पॉन्डिंग जीन दूसरे ऑर्गेनिज्म में है तो वो जीन लेके आप डाल देंगे तो नए ऑर्गेनिज्म में भी वो गुण आ जाएगा। जैसा कि मान लो आम बड़ा है कोई लेकिन वो मीठा नहीं है, कोई आम है कि छोटा है लेकिन वो मीठा है, तो मीठा वाला जीन अगर बड़े आम में डाल देंगे तो साइज बड़ा है ही मीठा भी हो गया, या उसका वाइस वर्सा भी कि बड़ा आम है मीठा नहीं है, तो बड़े आम को साइज वाला अगर जीन पता है तो छोटे आम में डाल देंगे तो छोटा आम का साइज बड़ा हो जाएगा और मीठा तो है ही। मीन्स आप कोई गुण लाना चाह रहे हैं, कोई कैरेक्टर लाना चाह रहे हैं ऑर्गेनिज्म में, उसका जीन अगर पता है तो वो जीन डाल देंगे तो वो गुण उसमें आ जाएगा। ये ओवरऑल है किसी भी ऑर्गेनिज्म में, कोई भी गुण, कोई भी कैरेक्टर लिविंग ऑर्गेनिज्म में डालना है, उसके करस्पॉन्डिंग जीन पता है तो आप कर सकते हैं। आजकल जब से ये जेनेटिक इंजीनियरिंग रिकॉम्बिनेंट DNA टेक्नोलॉजी का डिस्कवरी हुआ, जब से ये पॉसिबल हुआ, यू कैन और वी कैन और यू कैन से साइंटिस्ट कैन एड न्यू कैरेक्टर्स इन द ऑर्गेनिज्म वेयर दैट कैरेक्टर वॉज नॉट प्रेजेंट नेचुरली। नेचुरली जो गुण नहीं था वो अगर डालना चाह रहे हैं आप, वो डाल सकते हैं। मेन क्रक्स इसका यही है, उस टाइप से उसका आप लाखों उपयोग कर सकते हैं। अब जेनेटिक मॉडिफिकेशंस क्या है, कैसे करते हैं, क्या जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म है, ये सारे सिनोनिमस हैं, सेम ही अर्थ वाले हैं। जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, जेनेटिकली इंजीनियर्ड ऑर्गेनिज्म, ट्रांसजेनिक ऑर्गेनिज्म, सारे सिनोनिमस है, समानार्थी शब्द हैं, जिसमें कि मेन पर क्या है कि हम उसके जो नेचुरली जो जीनोम है, जो जेनेटिक मटेरियल है, उसको अल्टर कर देते हैं, उसको बदल देते हैं। कभी कभी जीन एक्स्ट्रा डालते हैं और कभी कभी जो जीन है ऑलरेडी उसको भी रिमूव करके हम नया कैरेक्टर ला सकते हैं। जो जरूरी वाला जीन नहीं है अगर वो रिमूव कर देंगे तब भी उसमें कैरेक्टर आ जाएगा नया, जो डिजायरेबल कैरेक्टर है। सो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म इज एन ऑर्गेनिज्म, मे बी प्लांट, एनिमल, बैक्टीरिया, जो भी लिविंग, हु जेनेटिक मेकअप हैज बीन मॉडिफाइड फॉर दैट इज जेनेटिक मॉडिफिकेशन। क्यों करना है? सो पर्टिकुलर पर्पस, जेनेटिक मॉडिफिकेशन करेंगे हम अपना पर्पस सॉल्व करने के लिए, नया कैरेक्टर डालने। सो दैट इज जेनेटिक मॉडिफिकेशन और जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, जिसमें कोई जीन में चेंजेज ला रहे हैं, नेचुरली नहीं था वो जीन डाल दे रहे हैं, या कोई अनवांटेड जीन है विच इज नॉन फंक्शनल और विच काउजिंग द अनडिजायर्ड कैरेक्टर, सो वी रिमूव दैट जीन ऑल्सो। दिस अल्ट्रेशन इन द जीनोम इज कॉल्ड जेनेटिक मॉडिफिकेशन।
and the organism in which you have altered the genome, that is called genetically modified organism. मतलब कोई भी चेंज अगर जीनोम में कर दे, जीनोम क्या हुआ, टोटल जेनेटिक मटेरियल जो उस ऑर्गेनिज्म है उसका कोई जेनेटिक पार्ट, जीन या कोई सीक्वेंस अगर आपने मॉडिफाई कर दिया है, उस ऑर्गेनिज्म को हम जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म बोलेंगे. सो इट इन्वॉल्व्स अदर द कंबाइनिंग ऑफ डीएनए फ्रॉम डिफरेंट जीनोम्स, मतलब दूसरे ऑर्गेनिज्म का, और द इंसर्शन ऑफ फॉरेन डीएनए इनटू जीनोम, और डिलीशन ऑफ अनडिजायर्ड जीन विद इन जीनोम. Organism that has been altered at genomic level through recombinant DNA technology. मतलब overall कि आप अगर genetic makeup में change कर दे रहे हैं, उस organism को हम genetically modified organism बोलेंगे. अब उसमें से अलग अलग purpose है genetic modifications का, लेकिन हमारा भी concentration है genetically modified food. Generally we produce the food from crop plant. हम जो है ना क्रॉप से हम फूड प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन फूड एनिमल वाला भी होता है बहुत सारे, लेकिन हम यहाँ कंसंट्रेट प्लांट से जो फूड प्रोक्योर करते हैं उस पर डिस्कस कर रहे हैं. सो द मोस्ट कॉमन जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स आर क्रॉप प्लांट्स कॉल्ड जीएम क्रॉप, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप. क्रॉप क्या है ये बताने की जरूरत नहीं, लेकिन हमने लिख लिया है कि क्रॉप प्लांट इज अ प्लांट दैट इज कल्टिवेटेड एंड ग्रोन ऑन लार्ज स्केल फॉर अ स्पेसिफिक पर्पस like food crops, feed crops, fiber crops, wild crops, ornamental, अलग अलग टाइप के crops हैं. हमारा अभी concentration है वो crop जिससे food मिले, उसका modifications. मेरी आवाज आ रही है ना सबको? Am I audible? Yes sir. Yes, yes. तो बीच बीच यहाँ आप बता दिया करें है ना? जनाब भगवान कृष्ण है, आपकी मधुर आवाज से हम लोग बांसुरी का अनुभव कर रहे हैं. थैंक यू. थैंक यू. सो जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड्स आर ऑर्गेनिज्म दैट हैव हैड देयर जेनेटिक मेकअप अल्टर्ड इन अ वे दैट डज नॉट अकर्स नेचुरली. जो हमने पहले ही बताया कि नेचुरली जो नहीं है जीन जेनेटिक मेकअप, उसमें जो चेंजेस लाते हैं वो फूड प्लांट होना चाहिए, तो उसको उससे जो प्रोड्यूस हो रहा है उसको जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड बोलेंगे. This can involve insertion again genes from other organism, removing genes, changing the order of the gene. Overall purpose of this change, genetic modification, is to create a foods with desirable traits. That desirable traits may be any. Some of the examples are resistant to pest, disease, shelf life increase karne wala hona chahiye, nutritional value increase karne wala hona chahiye, means through genetic modifications we can add all these characters not in one plant, but we can add these characters in the plant so that that plant will produce either more amount of that food or nutritious food that they can produce. So why we should develop the genetically modified food? So overall purpose क्या है कि global population is increasing day by day and land is decreasing day by day, you all know. So how can every people, every human being or even the cattle can get sufficient food and feed, because land is not going to increase. So what are the strategies to produce more amount of food with decreasing land? Land is decreasing due to industrialization, due to other activities and urbanization. So how can we compensate that scarcity of food and everybody should get sufficient food? So overall production of food is not sufficient to feed entire growing human populations. So iske liye kya kya upay ho sakta hai? So multidimensional approach can be applied. बढ़ा सकते हैं पर हेक्टेयर या पर यूनिट लैंड.
दूसरा क्या कर सकते हैं, इंप्रूव फूड सिक्योरिटी बाय क्रिएटिंग क्रॉप्स दैट आर मोर असिस्टेंट टू हर्स एनवायरमेंटल कंडीशन। मतलब कि अभी देखते होंगे कि बहुत पानी हो गया तब भी प्लांट खराब हो गया, पानी नहीं हुआ तब भी खराब हो गया। बहुत सारे आप देखेंगे कि कभी इंसेक्ट लग गया, कभी बैक्टीरिया लग गया, कभी वायरस का इन्फेक्शन हो गया, पूरा का पूरा जो है फसल बर्बाद हो गया। तो कुछ बायोटिक स्टेज से, बायोटिक स्टेज का मतलब हुआ कि जैसे आप देखेंगे कि उसमें कोई बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो गया, कोई इंसेक्ट का इन्फेक्शन हो गया, है ना, या किसी दूसरे प्लांट के साथ कंपटीशन हो गया, दैट इज बायोटिक स्ट्रेस। एबायोटिक में जैसे बहुत गर्मी हो जाना, पानी कम होना या बहुत ज्यादा पानी हो जाना, ऑल आर एबायोटिक, एबायोटिक स्ट्रेस। इस सब के कारण पूरा पूरा फसल खराब हो जाता है, तो वहां पर प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है। सो साइंटिस्ट थॉट कैन वी डू समथिंग सो दैट दिस स्ट्रेस ऑन प्लांट कैन बी रिड्यूस्ड, ताकि हमारा प्लांट स्वस्थ रहेगा तो पूरा फसल अच्छा रहेगा, तो फसल में पैदावार अच्छा होगा। सो एक अप्रोच ये है जिसमें कि आप देखेंगे कि साइंटिस्ट चाह रहे हैं कि ड्रॉट रेसिस्टेंट प्लांट बनाने की कोशिश कर रहे हैं, कि ऐसा नहीं कि अभी धान के लिए उतना पानी चाहिए होता है, लेकिन ऐसा हो कि थोड़ा ही पानी में धान उगने लगे। या मान लीजिए कि जहां बहुत कम पानी हो रहा है, जैसे अपने यहाँ रागी होता था, रागी मरुआ जो बिहार में बोलते हैं ना रागी, तो वहां बहुत कम पानी की जरूरत है। सो कैन वी प्रोड्यूस दैट प्लांट नॉर्मल लाइक व्हीट एंड राइस सो दैट इट विल रिक्वायर लेस वाटर। सॉल्ट रेसिस्टेंट प्लांट बना सकते हैं। आप सी शोर जाएंगे, समुद्र किनारे पूरा का पूरा बैरन लैंड है, क्या वहां जमीन नहीं, जमीन है, लेकिन जमीन में सॉल्ट की बहुतायत है। सॉल्ट की बहुतायत के कारण नॉर्मल जो प्लांट हैं वो नहीं ग्रो कर रहे हैं। सो साइंटिस्ट आर ट्राइंग टू प्रोड्यूस द प्लांट व्हिच कैन ग्रो इन सेलाइन हैबिटेट आल्सो। नमक का जहां पर में बहुतायत है वहां भी ग्रो करे। मैनग्रोव्स में भी लोग चाह रहे हैं, मैनग्रोव में भी बहुत प्रोडक्टिव, वहां पर क्या नॉर्मल प्लांट जो मेजोफिटिक प्लांट है ग्रो करे। क्या होगा कि ये सारे जो लैंड हैं उसका यूटिलाइजेशन बेटर होगा, तो ओवरऑल प्रोडक्शन जो है ज्यादा हो जाएगा, प्रोडक्टिविटी उसका। ये एक अप्रोच हुआ। इनहांस न्यूट्रिशियस वैल्यू, होता तो है गेहूं चावल मकई जो भी, कैन वी इंक्रीज देयर वैल्यू। खाएं उतना ही 300 ग्राम चावल, लेकिन उसमें हमको पूरा सफिशियंट मिनरल, सफिशियंट विटामिन मिल जाए। सो साइंटिस्ट आर ट्राइंग टू इंक्रीज द न्यूट्रिशियस वैल्यू, विटामिन मिनरल्स वैल्यू इन दैट प्लांट, मीन्स दैट फूड आइटम, अदर ग्रेन और अदर है ना सीरियल्स जिसमें। रिड्यूस पेस्टिसाइड यूज। अब अभी बहुत टाइम में क्या होता है, पेस्ट को मारने के लिए हम केमिकल्स का छिड़काव करते हैं। सर राजस्थान वहां से हैं, पंजाब से, तो वहां पर एक कैंसर वाली ट्रेन ही बोली जाती है। बहुत सारे केमिकल्स का जब छिड़काव होता है तो अल्टीमेटली फूड चेन में आ जाता है, वो नदी में गया नदी से। सो साइंटिस्ट आर ट्राइंग टू प्रोड्यूस अ जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट व्हिच रिक्वायर्स लेस केमिकल यूज। मतलब उसमें उस केमिकल का छिड़काव के बिना ही नेचुरली वो पेस्टिसाइड रेसिस्टेंट हो जाए, है ना, पेस्ट रेसिस्टेंट, नॉट पेस्ट रेसिस्टेंट हो जाए, है ना, ताकि पेस्टिसाइड का छिड़काव, उस केमिकल का छिड़काव नहीं करना पड़े। एंड इंप्रूव्ड फूड क्वालिटी बाय क्रिएटिंग क्रॉप्स विथ लॉन्गर सेल्फ लाइफ एंड इंप्रूव्ड टेस्ट। आप देखो कि अब टमाटर उपजाते हैं किसान, नहीं बिका तो रोड पर फेंक देते हैं, नहीं खरीदने वाला है, क्यों, क्योंकि स्टोरेज सिस्टम नहीं है, तो बहुत जगह स्टोरेज का आजकल कोल्ड स्टोरेज। लेकिन क्या ऐसा हो सकता है कि वो टमाटर का सेल्फ लाइफ ही ज्यादा हो, ऐसा नहीं कि पके और दो दिन में खराब हो जाए। कैन वी मेक इट मोर डिलेड राइपनिंग, राइपनिंग के बाद वो डिके नहीं हो, सरे नहीं। ये सारे पर्पस हैं एंड साइंटिस्ट आर ट्राइंग टू वर्क ऑन दैट। सो मेनी सक्सेसफुल एग्जांपल्स आर आल्सो अवेलेबल। टेस्ट अच्छा करना, स्ट्रॉबेरी है उसको लोग स्टोरेज के लिए कर रहे हैं, है ना, बहुत सारे जो फिश वैरायटी हैं एनिमल में उसका साइज बढ़ाने का कर रहे हैं। मतलब सिंस जीन्स आर रिस्पॉन्सिबल, ओवरऑल क्या है कि जीन रिस्पॉन्सिबल है, और अगर वो जीन पता है सो वी कैन ऐड एंड वी कैन इंक्रीज द वैल्यू इन दैट फूड।
ये सारे अप्रोच हैं, ये सारे अप्रोच ओवरऑल क्या है कि हमारा प्रोडक्टिविटी पैदावार बढ़ जाए फूड आइटम का. सो थ्रू जेनेटिक मॉडिफिकेशन साइंटिस्ट आर ट्राइंग टू एड ऑल दिस कैरेक्टर्स सो दैट ग्रोइंग पॉपुलेशन विल नॉट फेस स्कार्सिटी ऑफ द फूड इन द फ्यूचर. इज इट क्लियर? एनी क्वेश्चन? कुछ क्वेश्चन हैं? नो सर. क्वेश्चन को एंड में ही रखा जाए इसीलिए. नहीं, बीच में भी, क्योंकि क्या है साइंस में कि बीच में अगर नहीं समझ में आया तो आगे का स्लाइड मान लीजिए कि आपको ब्रेन एक्सेप्ट नहीं करेगा. सो आई जनरली प्रेफर लाइव लेक्चर में आई प्रेफर कि समवन कैन आस्क क्वेश्चंस. सो इफ समवन इज साइलेंट दे विल आल्सो लर्न. लर्निंग शुड बी द मेन मोटो. ओके ओके. देन हियर देयर इज वन, आई मीन जस्ट दिस इज नॉट अ क्वेश्चन, दिस इज अ सप्लीमेंट. जी सर. I mean, whatever you are discussing about the gene and GM, these two factors are very much governed by the mother nature. Okay, and the Israeli has developed so many things like drip irrigation. So if you can include drip irrigation, so that will be there. And in the field of agriculture, Israelis are doing a massive research so that they can develop, rather they are developing their own food materials at the very, very, I mean, non-fertile, sandy locality. I was just willing to supplement. यदि आप मन में कुछ ठान लीजिए तो आप कर सकते हैं. मेरा मैसेज ये है, ऐसा कुछ नहीं है कि कोई चीज असंभव है. अब कोई चीज असंभव नहीं है और भगवान भी उसी को मदद करता है जो कोशिश करता है. तो इजराइलीज हैव डेवलप्ड सो मेनी थिंग्स, रादर वी इंडियन आर नॉट लैगिंग बिहाइंड. We have done a lot and we will do a lot. And और जो हमारे अपने वेदों में और जो जो हमारी जो पौराणिक ग्रंथ में उसको भी कुछ हम लोग यूज करें तो इससे बहुत फायदा होगा. वो उस एरिया में भी हमें जाना पड़ेगा जो कि अभी भारत सरकार उस पर बहुत कायदे से काम कर रही है. सो दैट की जो हमारा इंडियन अपना जो हमारा जो अपना वैदिक साइंस है ऑन व्हाट एवर योर टॉपिक इज देयर जीएम, उस पर भी कुछ फोकस होना चाहिए. तो ये मैं आपको, मैं कोई प्रेशर नहीं दे रहा हूं. मेरा मैसेज ये है कि हमारी सारे ज्ञान वहां भी निहित है, उसका भी कुछ डिसिफर होना चाहिए सो दैट कि इन ए लेमन लैंग्वेज वी कैन अंडरस्टैंड ऑल दिस थिंग्स. थैंक यू सर, थैंक यू. ये जेनेटिकली मॉडिफाइड ऐसा नहीं कि हम ये अप्रोच कर रहे हैं तो दूसरा अप्रोच उसके लिए क्लोज है. डिफरेंट पीपल, जब जेनेटिक मॉडिफिकेशन ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का डिस्कवरी नहीं हुआ था तब भी तो प्लांट ब्रीडिंग होता था. हमारे फार्मर्स हजारों साल से सेलेक्शन प्रोसेस कर रहे हैं और उसमें भी करते हैं. आउटकम किसी भी ऑर्गेनिज्म का जो फाइनल आउटकम है वो एनवायरनमेंट और जेनेटिक दोनों है, बट जेनेटिक मेकअप जो है ना दैट डोमिनेट्स. आप जो है ना जेनेटिक मेकअप ज्यादा डोमिनेंस होता है एनवायरनमेंट से. बहुत सारे ऐसे बच्चे को आप देखेंगे, अब हम शहर में रह रहे अपने बच्चे को बहुत अच्छा खाना खिला रहे हैं, जितना कि हम लोग बच्चा में खाए उसका 10 गुना अच्छा खिला रहे हैं, फिर भी वो उतना स्वस्थ नहीं है जितना हम है गाँव में रहते हुए. मेरी माँ भी 5.5 फीट की है, पिताजी भी 6 फीट के थे, हम सारे भाई 5-5 फीट के हैं, जबकि हमारा न्यूट्रिशनल फूड और वो सब जो था बहुत कम था, जबकि हम अपने बेटे को बहुत अच्छा दे रहे हैं शहर में. यहाँ पर मैं कहने का मतलब है कि जो जेनेटिक मॉडिफाइड फूड है हमारा कंसंट्रेशन वो है. दैट डजेंट मीन्स कि देर इज ऑल अदर वेज आर क्लोज, दूसरा रास्ता बंद है ऐसा नहीं है. इसमें भी फिर से स्क्रीनिंग होती है. जेनेटिक मॉडिफिकेशंस के बाद भी वी स्क्रीन द बेटर एंड प्रोडक्टिव ऑफ ए स्प्रिंग प्रोडक्टिव प्लांट.
एंड एवरीथिंग इज नेचुरल। सर यहाँ मैं आपको रोक रहा हूँ, गोपाल जी, भगवान कृष्ण मैं आपको रोक रहा हूँ। जी सर, आप जो सर आप जो कह रहे हैं कि हम शहर में अपने बच्चे को बहुत अच्छा खाना दे रहे हैं, ये सर आई मीन गोपाल जी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, इट इज नॉट दैट मैं आपके बात को काट रहा हूँ। एक मैं छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ घी के बारे में, घी, और ये चीज हम लोगों में अवेयरनेस है ही नहीं। हम लोग ए टू गाय की घी खाएंगे, जो हमारे सारे ऑडियंस हैं, तो वो हमारे लिए स्वास्थ्य वर्धक होगा, नंबर वन। नंबर टू, बच्चों के जो खाना है गांव में, जो हम लोग जो अपने बच्चों को खिलाते थे बहला के फुसला के घुमा के, तो वो चीज अब थोड़ी सी लैक कर रही है। हम लोग जो अपने मेड सर्वेंट को बच्चों को हैंड ओवर कर देते हैं, तो मेड सर्वेंट अपना जितना बच्चा खाया खाया, जो नहीं खाया वो अपना फेंक देती है। तो ये सब भी हिडन पैरामीटर्स हैं। और दूसरी बात, और दूसरी बात, जो हमारा जो भारत सरकार की जो संस्था है FSSSI, तो वो भी थोड़े जागरूक हों, ताकि हर जगह उसकी जांच होती रहे, हर भोजन की जांच होती रहे। हाल में क्या हुआ है, आई एम सॉरी टू इंटरप्ट एंड शेयर विद यू, प्लीज कंटिन्यू, प्लीज कंटिन्यू। आई लाइक टू वेज डिस्कशन because yeah. No one is a student and no one is a speaker. Yeah. So we MBA. must discuss, we must क्या बोलते हैं, मंथन करना जरूरी है। मंथन करके हम इम्प्रूव कर सकते हैं, और yes, उसमें yes. जो है ना, we can include something, we can exclude something, and अलग अलग देखने का नजरिया है उसमें, जिसको जो पसंद आएंगे, यही तो अवेयरनेस है, अवेयरनेस क्रिएट करना। yes, yes, हाँ, नहीं, तो इसीलिए मैं अपनी बात पूरा कर रहा हूँ। अभी हाल में क्या हुआ है, जो जियोपॉलिटिक्स के कारण MDH और एवरेस्ट मसाला, जो हमारे भारत का अपना इस्टैब्लिश मसाला है, उसमें जो बाहर के लोग, आई रिपीट, बाहर के जो हमारे कंपेटिटर्स हैं, आई मीन एवरेस्ट और MDH के, वो लोग इसमें कैंसर सेल का जो डेट्रीमेंटल है, कार्सिनोजन है, उसको खोज के निकाल दिए। तो हमारी भारत सरकार भी यहाँ पर बहुत चौकन्नी है। I just salute to the government of India. वो फट से तुरंत अपना सारे मसालों का सारा सैंपल पूरा चेक की, तो कुछ एक में वो चीज पाया गया है। तो यहाँ पर मैसेज ये था कि जो जियोपॉलिटिक्स में अपने भारत के चीज को नीचा दिखाने के लिए कोशिश की गई, ये भी सरफेस पे आ गई। तब एनीवे हम लोगों ने उसमें सुधार कर लिया है, ऐसी बात नहीं है। पॉलिटिक्स तो डोमिनेट कर ही रहा है उसमें, इसीलिए तो अवेयरनेस चाहिए, और उसमें भी आंख मूंद करके ना ही हम अपने का वो करें, हमको साइंस कर रहे हैं। अवेयरनेस का मतलब यही है कि हमको आंख मूंद के ना ही अपने चीजों करना चाहिए, क्योंकि भुगतना तो पड़ेगा ना हम ही को, है ना। इफ वी आर कंज्यूमिंग रॉन्ग फूड, सो फॉरेन कंट्री विल नॉट सफर, हमको सफर करना पड़ेगा, है ना। अब आर्सेनिक वाला पानी है और वो हम बोलेंगे नहीं है, तो वहां पर हमारे लोग कंज्यूम करेंगे, हमारे लोग पिएंगे, आप समझ रहे ना। अवेयरनेस चाहिए और ऑथेंटिसिटी चाहिए। तो यहाँ पर एक और, हाँ, एक और मैसेज है, जो भी हमारे खाद्य पदार्थ हैं, जैसे हल्दीराम हुए, ये सब हुए, तो ये सारे चीजों को एक कायदे से, आई एम अगेन यहाँ मैं थोड़ी सी निगेटिव बात बोल रहा हूँ जो कि सच है। अब हल्दीराम का डुप्लीकेट चल रहा है, और जो भी है, मतलब अच्छे अच्छे ब्रांडेड कंपनी है, सबके डुप्लीकेट आपके, आई एम सॉरी, पटना सिटी में बनते हैं, और वहां से अच्छे से उसकी पैकिंग होती है और अच्छे से उसका सेल भी होता है। तो इस चीज को भी हमको ध्यान देना है कि हम लोग डुप्लीकेट माल नहीं खरीदें, और स्पेशली रूरल एरिया में जहाँ के लोग अवेयर नहीं है, डुप्लीकेट सामान अच्छे से बिकता है। और मैं रांची के, मैं HEC टाउनशिप में ही रहता हूँ, मैं किसी और भाग में आगे थोड़ी देर का रहने का मौका मिला, तो मैं इस हाउस से शेयर कर रहा हूँ, एक रांची जैसे छोटे शहर में भी डुप्लीकेट चीज, जो थोड़ी सी, मतलब ऑल्दो ये बोलते हैं कांके रोड पॉश एरिया है, VIP एरिया है, यहाँ भी दुकानों में डुप्लीकेट चीज मैंने देखा, लेकिन
शर्म भी आती है, डर भी लगता है कि कब कौन भाई कुछ। यहाँ तो 5 रुपए के लिए लोग की हत्या कर देते, तो मैं अपना चुपचाप वो सामान लेना छोड़ दिया। तो ये सब चीजें भी अपने देश में हो रही हैं ड्यू टू गवर्नमेंट इसमें थोड़ी सी चौकन्नी नहीं है, इसको चेक नहीं कर रही है। और यही हमारे तो हर क्षेत्र के दोस्त लोग हैं, मैं प्रेस वाले को दे दूं तो वो अखबार में छाप देंगे और फिर वो उल्टा हम पर बुमरैंग करेगा। तो इसीलिए ये सब चीजें भी हो रही हैं। तो वो मैं इस हाउस को बताना चाह रहा हूं कि मार्केट से कोई भी चीज खरीदते हैं, इवन आई रिपीट इन द गुड शॉप ऑल्सो, अच्छे बाजार में भी, उस पर भी आपको पूर्ण भरोसा नहीं करना है। यहाँ मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ, रांची शहर का ही लेके बोल रहा हूँ। ये जो काजू की बर्फी है, मैं इस पूरे हाउस से विनती करता हूँ कि काजू की बर्फी को खाना और किसी को गिफ्ट देना बंद कर दीजिए। हमारे अच्छे अच्छे मिठाई के जो बिग हाउसेज है रांची शहर में, वहां पर उन लोग प्रॉफिट के लिए उसमें मूंगफली मिलाते हैं। हमें बहुत कहते हुए शर्म आ रही है, लेकिन ये सच है, क्योंकि ये ऐसा ही फॉरम है, इसीलिए मैं बता दे रहा हूँ। तो अब क्योंकि एक एक्स वाई जेड किसी दुकान का नाम नहीं लूंगा, मेन रांची मेन रोड जो महात्मा गांधी रोड है, जितनी मिठाई की दुकानें हैं सारे मतलब अच्छे क्वालिटी के मिठाई नहीं बेच रहे हैं, क्योंकि मैं रांची का बसिंदा हूं और हमें हर चीज मालूम है किस दुकान में कौन सी अच्छी चीज मिलती है। एक दिन हम लोग डिस्कस करेंगे, उसका भी ख्याल रखा जाना चाहिए। वैसे बहुत सारी बातें हैं, क्योंकि गोपाल जी ने कहा, तो इसीलिए मैं इस हाउस को ये कुछ जानकारी शेयर कर दिया। थैंक यू, थैंक यू सर। सो वी विल डिस्कस वन डे ऑनेस्टली वेयर आर द लूप होल्स, वेयर आर द करप्शंस एंड हाउ नेशन विल सफर ड्यू टू दैट करप्शन। Not only in food item, in education also there is a scam, a scandals going on. In all these streams you will find there is a scam, a scandals. So here our motto is not to discuss that, but I was very intentionally involved in all those things. हमने बहुत सारे RTI वगैरह भी किया हुआ है, है ना, educational, उसमें भी JNU में रहते हुए भी, दूसरे जगह भी, food का तो है ही, train का है, बहुत सारे scandals हैं. So now our motto here is not to discuss that, but yes, हम एक दिन उसका discussion करेंगे, है ना, झारखंड का, बिहार का, दूसरे स्टेट का भी, सब जगह जो है ना पूरा करप्शन लेवल है। लेकिन आप इम्प्रूव करना चाह रहे हैं तो साहस तो दिखाना पड़ेगा, किसी ने किसी को सेक्रीफाइस के लिए तैयार रहना पड़ेगा टू इम्प्रूव, टू मेक बेटर फॉर कमिंग जनरेशन। गोपाल जी, पहले आप अपना लेक्चर कंप्लीट कर लीजिए, उसके बाद हम डिस्कशन करेंगे, नॉट इन बिटवीन। जब आप कंप्लीट कर लोगे उसके बाद हम सब डिस्कस करेंगे। यस, सो नाउ बेसिक मेथड और स्टेप्स ऑफ हाउ कैन वी प्रोड्यूस जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड। जेनेटिक मॉडिफिकेशन कैसे ला सकते हैं ऑर्गेनिज्म में, प्लांट में, उसका ये बेसिक स्टेप्स है जो नया है उनके लिए। सबसे पहला जो क्रूशियल पॉइंट है, आइडेंटिफिकेशन ऑफ जीन ऑफ अ पार्टिकुलर ट्रेट्स। जो गुण आप अपने डिजायर्ड प्लांट में डालना चाह रहे हैं, क्या उस गुण से रिलेटेड जीन पता है? सबसे मिलियन डॉलर जॉब ये है। यू मस्ट, अब आप आने वाले जेनरेशन को आइंस्टाइन जैसा इंटेलिजेंट बनाना चाहते हैं, बट साइंटिफिक कम्युनिटी डजंट नो व्हिच जीन्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर इंटेलिजेंस, then you cannot do this gene modifications, genetic modifications. मतलब जो गुण लाना चाह रहे हैं आप, उसके corresponding gene का पता होना चाहिए, identify होना चाहिए सबसे पहला। And then second step, you must isolate that gene of interest. Third, you join that gene of interest with the vector. So vector is also a DNA, gene is also a DNA. दोनों को ज्वाइन कर देते हैं। वेक्टर का काम एज ए कैरियर है, व्हीकल का काम है, व्हिच विल कैरी योर जीन ऑफ इंटरेस्ट। एंड देन इस वेक्टर प्लस आपके जीन का जो कॉम्बिनेशन है, उसको हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए बोलते हैं, रिकॉम्बिनेंट वेक्टर बोलते हैं, उसको हम
डिजायर्ड ऑर्गेनिज्म में डालेंगे, इट में बी प्लांट, इट में बी बैक्टीरिया, इट में बी एनिमल, उस ऑर्गेनिज्म में हम डालेंगे एंड देन हम सेलेक्ट करेंगे कि किस में गया, क्योंकि वो डीएनए को हम देखते नहीं है और एक एक करके नहीं डालते, वी परफॉर्म द ट्रांसफॉर्मेशन, है ना। तो वो हम सेलेक्ट करेंगे किस में हमारा डिजायर्ड जीन गया, जिस प्लांट में गया, जिस सेल में गया, उस सेल को फिर से ग्रो करा के इंटायर प्लांट बनाएंगे एंड देन हम सेलेक्ट करेंगे उसको कि उसमें वो कैरेक्टर आया है कि नहीं, क्योंकि जीन डाला और वो जीन एक्सप्रेस किया कि नहीं तो वो हम चेक करेंगे। और जब हमको लगा कि यस ये जीन गया और उस प्लांट में अपना एक्सप्रेशन भी दे रहा है, वो प्रोटीन बना रहा है, देन उस प्लांट को लेकर के, जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट को लेकर के फील्ड में कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में ग्रो करेंगे। फिर रेगुलेटरी एजेंसीज हैं हर कंट्री में, इंडिया में भी है, उस रेगुलेटरी एजेंसी से अप्रूवल लेकर के देन वी कैन यूज दैट प्लांट और दैट सीड, जेनेटिकली मॉडिफाइड सीड टू ग्रो इन द फील्ड एंड उससे हम उसका प्रोडक्ट प्रोड्यूस करेंगे। ये ओवरऑल प्रोसेस, पहला सबसे पहला है कि आपको जीन पता होना चाहिए, फिर उसको निकाल के उस वेक्टर में डाल के फिर उस रिकॉम्बिनेंट वेक्टर को प्लांट में सेल में डालना है, वहां से स्क्रीन करना है और फिर उस प्लांट को ग्रो करना है। ये ओवरऑल प्रोसेस है कैसे हम कर रहे हैं। हर स्टेप में फिर कॉम्प्लिकेशन है, हमने लिया किसी बैक्टीरिया से जीन या किसी दूसरे प्लांट से जीन, उसका डीएनए आइसोलेट किया, उसको क्लोन किया वेक्टर में, उसको फिर से हम नए प्लांट में जिसमें डालना चाह रहे हैं वो गुण उसमें डाला, उस प्लांट को फिर टिश्यू कल्चर से ग्रो किया, अलग अलग मेथड है ट्रांसफर करने के, ये प्लांट आया फिर उसको इंटरब्रीडिंग करके अच्छा सा, देन वी कैन ग्रो। ये प्रोसेस है जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट, दैट प्लांट में प्रोड्यूस फूड आइटम और जो भी फाइबर या तेल या जो भी करे, but this is common process to produce genetically modified crop. Successful examples, इस process से जो कुछ examples आए हैं उसमें flavored sour tomato है, जिसे हमने बताया कि टमाटर जो नॉन नेचुरली होता था वो पकने के बाद बहुत कम दिन में सड़ने लगता है, सो साइंटिस्ट ने उसका सड़ने वाला लाइफ बढ़ा दिया, सेल्फ लाइफ बढ़ा दिया। कैसे? तो उसने डिस्कवर किया, उसने रिसर्च किया कि एक जीन है जो उसके पकने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, जो कि वो प्रोटीन जब बनने लगेगा तो ये जल्दी जल्दी पकने लगता है और पकने के बाद सड़ने लगेगा। सो साइंटिस्ट ने उस जीन के एक्सप्रेशन को कम कर दिया बाय एडिंग कॉम्प्लीमेंट्री, उसका जो कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए उसको एंटीसेंस टेक्नोलॉजी बोलते हैं, ताकि वो जो जीन उसमें था ही, वो जीन से जो प्रोटीन बनता था, एंजाइम जो टमाटर को पका देता था जल्दी, जिस कारण उसको स्टोर नहीं कर सकते हैं, तो उस जीन के एक्सप्रेशन को, उस प्रोटीन के प्रोडक्शन को कम कर दिया गया ताकि इस टमाटर का सेल्फ लाइफ बढ़ जाए, डिलेड राइपनिंग हो, राइपनिंग विल बी डिलेड सो दैट यू कैन स्टोर दैट टोमेटो फॉर लॉन्गर टाइम, यू कैन ट्रांसपोर्ट इट फॉर लॉन्गर टाइम, लॉन्गर डिस्टेंस। ये एक सक्सेसफुल सबसे पहला एग्जाम्पल हुआ जिसको फ्लेवर सैवर टोमेटो बोलते हैं, फ्लेवर सैवर टोमेटो। सेकेंड एग्जाम्पल्स हैं गोल्डन राइस, सो दिस राइस इज ऑफ गोल्डन कलर, क्यों? क्योंकि इसमें वो जीन डाला गया जो कि कैरोटीन को प्रोड्यूस करे। इस राइस में सब कुछ नेचुरली है, इसको जेनेटिक मॉडिफिकेशन से वो जीन डाला गया जिसका फाइनल प्रोडक्ट क्या बना, बीटा कैरोटीन। इस राइस में बीटा कैरोटीन की प्रचुरता है, अवेलेबिलिटी है, जिसके कारण ये कलर इसका इस टाइप का हो गया, गोल्डन कलर का हो गया। अब कैरोटीन क्या कर रहा है, तो कैरोटीन जो है प्रिकर्सर है विटामिन ए का, मतलब ये राइस आप खाएंगे तो आपको विटामिन ए की कमी नहीं होगी, या विटामिन ए की कमी है, इफ यू आर कंज्यूमिंग दिस राइस यू विल नॉट फेस स्कार्सिटी और डिफिशियंसी ऑफ विटामिन ए, मींस दिस जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस हैज हाई अमाउंट ऑफ विटामिन ए। इसी तरह बहुत सारे जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड आइटम, केला बनाया गया आयरन कंटेनिंग बनाना जिसमें कि ज्यादा आयरन हो, नेचुरली होता ही ज्यादा आयरन हो, बीटी कॉटन सुना होगा, बीटी कॉटन जनरली फूड की तरह नहीं यूज करते हैं, कुछ लोग उसका सीड एज कंज्यूम करते हैं,
बट उसमें भी क्या किया गया, इंसेक्ट को मारने वाला जीन डाला गया जिससे वो प्रोटीन प्रोड्यूस होगा, इंसेक्ट विल ईट एंड इंसेक्ट विल डाई, सो प्लांट विल रिमेन हेल्दी बिकॉज दैट इंसेक्ट इज नॉट गोइंग टू ईट द लीफ एंड फ्रूट्स, सो इंसेक्ट रेसिस्टेंट बनाया गया उस कॉटन को. इस टाइप से देर आर हंड्रेड्स ऑफ सक्सेसफुल एग्जाम्पल्स अवेलेबल. इस वेबसाइट में आप जाएंगे ISAA.org, देयर GM क्रॉप्स लिस्ट है इसमें. यहाँ S तक लिया है, S के बाद T भी है, U भी है ना, ये हमने वहां से लिया ये है ना. यू कैन सी देयर डिफरेंट जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स अवेलेबल वर्ल्ड वाइड. पूरे वर्ल्ड में बहुत सारे हैं. कुछ देश में कोई प्लांट जेनेटिकली मॉडिफाइड उगाया जाता, किसी प्लांट किसी में दूसरा है ना, बट ये सारे जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट्स अवेलेबल हैं. सम प्लांट्स प्रोड्यूस फाइबर, सम प्लांट्स प्रोड्यूस ऑयल, सम प्लांट्स प्रोड्यूस हाई लिपिड्स. ये सारे जेनेटिकली मॉडिफाइड है ना, सक्सेसफुल एग्जाम्पल्स हैं. अब ग्लोबल सिनेरियो क्या है, कहाँ कहाँ लोग इसका उपयोग करते हैं. सो यूनाइटेड स्टेट मीन्स USA कल्टिवेटेड ओवर, क्योंकि नया डाटा नहीं अवेलेबल है, 2019 का है. सो यूनाइटेड स्टेट कल्टिवेटेड ओवर 71.5 मिलियन हेक्टेयर्स ऑफ जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स इन 2019 में ही 71.5 मिलियन मीन्स 10 लाख, मतलब 7 करोड़ 10 लाख, 7 करोड़ 15 लाख हेक्टेयर जमीन में जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स की खेती होती है. अमेरिका सबसे एडवांस जगह. ब्राजील कल्टिवेट्स ओवर 5.8 मिलियन हेक्टेयर्स ऑफ GM क्रॉप इन 2019. अर्जेंटीना एंड कनाडा ऑल्सो कल्टिवेट्स 24.5 एंड 11 मिलियन हेक्टेयर्स रिस्पेक्टिवली इन 2015. इसका 2019 का डाटा नहीं है, इसका 2015 का है. डोमिनेंट क्रॉप्स जो ज्यादा उपजाए जाते हैं वो कौन से हैं, सोया है, कॉर्न है, कॉटन है, कैनोला है, ये सारे कॉमनली यूज्ड जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स हैं जो ग्लोबली कल्टीवेट किए जाते हैं, जिसका लोग यूज करते हैं. इससे रिलेटेड बहुत सारे अलग अलग कंट्री के अलग अलग रेगुलेशन है. देयर इज नो यूनिवर्सल रेगुलेशन ऑफ यूजिंग दिस जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड. अपनी आवश्यकता के मुताबिक अलग अलग देश उसको रेगुलेट करते हैं, अलाउ करते हैं, कुछ देश नहीं अलाउ करते हैं. यूरोपियन कंट्री में कम यूज हो रहा है, अमेरिका में ज्यादा हो रहा है जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड्स का यूज. पब्लिक परसेप्शन भी, चूंकि अलग अलग लिटरेसी लेवल है, साइंटिफिक टेम्परामेंट ग्लोबली अलग अलग है, इसलिए परसेप्शन भी अलग अलग है. पब्लिक एक्सेप्टेंस अलग अलग कंट्री में अलग अलग हैं GM क्रॉप को लेकर, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स को लेकर, उससे जो बन फूड हैं उससे लेकर के अलग अलग लोगों के परसेप्शंस हैं. एंड अकॉर्डिंगली गवर्नमेंट आल्सो रेगुलेट अकॉर्डिंगली, कि जैसा लोगों का परसेप्शन होगा, जैसा दबाव पड़ेगा. हमारे यहाँ जैसे इंडिया में बहुत दिनों तक रोक था, अभी कुछ जेनेटिक मॉडिफिकेशन से रिलेटेड एक कमिटी बनी है. सो बट ओवरऑल जब कुछ लोगों ने विरोध किया, सो 100 नोबेल लॉरिएट्स हैज रिटेन इन सपोर्ट ऑफ जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड, यूज ऑफ जेनेटिक मॉडिफाइड फूड. 100 से ज्यादा नोबेल प्राइज विनर्स ने जेनेटिक मॉडिफाइड फूड को यूज करने के सपोर्ट में लिखा है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे एजेंसीज हैं जो इसका विरोध कर रहे हैं. So Nobel laureates come together and they have written that this is required because normal crop plant cannot supply sufficient food and other items to the growing population. So scientists have tried, because always number of scientists are less everywhere in the world. Sometimes it's difficult to convince the entire society. So all Nobel laureates come together. There is one article.
इन विच दैट और भी होंगे तो जीएम प्लांट्स हैं वायरस रेसिस्टेंट जीएम प्लांट्स है ना सो लेस एनवायरमेंट चेन में नहीं आएगा इकोनॉमिक बेनिफिट आवाज रुक जा रही है गोपाल जी आपका आवाज रुक जा रहा है स्लाइड भी क्लोज हो गया है आवाज बंद हो गई हेक्टेयर पर यूनिट लैंड प्रोडक्शन ज्यादा होगा सो इकोनॉमी अच्छी होगी है ना जो इकोनॉमिक बेनिफिट है इसीलिए बीटी कॉटन गुजरात में महाराष्ट्र में बहुत ज्यादा उगाए जाते हैं दैट इज जेनेटिकली मॉडिफाइड कॉटन न्यूट्रिशनल बेनिफिट हमने बताया है कि आप गोल्डन राइस देखो या बहुत सारे जो है ना आयरन कंटेनिंग बनाना है इट हैज मोर न्यूट्रिशनल वैल्यू सो जीएम प्लांट्स आर इंजीनियर्ड टू कंटेन एडिशनल विटामिन्स मिनरल्स सो न्यूट्रिएंट्स डेफिशिएंसी कुड बी एलिविएटेड अब आप देखेंगे कि जो थर्ड वर्ल्ड कंट्री गरीब देश जो है उसमें ज्यादातर डिजीज क्या होते हैं माल न्यूट्रिशन के शिकार होते हैं किसी को आयरन की कमी है किसी को विटामिन की कमी है किसी को है ना मिनरल की कमी है सो थ्रू जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड सप्लीमेंट है ना वी कैन रिड्यूस द बर्डन ऑफ माल नरिशमेंट है ना माल न्यूट्रिशन से रिलेटेड जो डिजीज है उसको हम कम कर सकते हैं ओवरऑल Pharmaceuticals, medicines and vaccines often बहुत सारे edible vaccines हैं जो plants से मिलते हैं medicines and vaccines often are costly to produce and sometimes require special storage conditions not rapidly readily available in third world countries store करना उसको प्लांट पर चढ़ जा रहा है लेकिन अगर टमाटर ही हो जिसमें वो वैक्सीन खाएंगे सो थ्रू जेनेटिक मॉडिफिकेशन दैट वैक्सीन कैंडिडेट कैन बी प्रोड्यूस्ड इन द फ्रूट आइटम है ना वो किया जा सकता है फाइटो रिमेडिएशन के लिए भी बहुत सारे क्रॉप प्लांट यूज होते हैं ये सारे पोटेंशियल सर योर वॉइस इज नॉट क्लियर That is risk. Many of the arguments take intended consequence. Consequently modified crop. 22-62. It is unclear what effect, if any, that crop would have on the surrounding wild variety. आप genetically modified गेहूं उगा रहे हैं कुछ नहीं rural field में होगा wild type होगा उस पर उसका प्रभाव पड़ेगा हेलो प्लीज म्यूट हेलो ओके सो क्रॉस पॉलिनेशंस हो सकते हैं The potentially negative environmental impacts include the loss of flora and fauna biodiversity. क्योंकि आप देखेंगे लोग गेहूं चावल ज्यादा उगा रहे हैं पुराने जो कोर्स ग्रेन थे वो कम उगा रहे हैं वो धीरे धीरे गायब हो जा रहे हैं वो नेचर से खत्म हो जाएंगे क्योंकि उसकी प्रोडक्टिविटी कम है ये भी हो सकता है अनइंटेंडेड हार्म टू अदर ऑर्गेनिज्म बायोडाइवर्सिटी कम हो जाएगा दूसरे ऑर्गेनिज्म पर उसका प्रभाव पड़ सकता है According to the Food and Agriculture Organization of the United Nations, one of the biggest concerns is the creation of super wheat. इसका एक जो सबसे
प्रोडक्शन प्लांट बना रहे हैं। खेत में जो आप देखते होंगे खर पतवार हो जा रहा है तो उसको या तो आप हाथ से खींचें, लेकिन जहां ज्यादा लैंड है तो लोग क्या करते हैं केमिकल छिड़काव करते हैं ताकि वो वीड मर जाए। लेकिन वीड भी प्लांट है और आपका क्रॉप भी प्लांट है तो आपका क्रॉप भी नुकसान होगा। तो क्या किया जाता है कि आपका जो क्रॉप प्लांट है थ्रू जेनेटिक मॉडिफिकेशन उसको रेसिस्टेंट बना दिया जाता है सो दैट उस केमिकल का प्रभाव सिर्फ वीड पर होगा, खर पतवार पर होगा और आपका प्लांट सुरक्षित रहेगा। इससे क्या हो रहा है, ऐसा स्पेकुलेट किया जा रहा है कि आप जब ज्यादा छिड़काव करेंगे वीड को मारना है क्योंकि आप निश्चिंत है कि आपका प्लांट नहीं मरेगा, इससे हो सकता है कि सुपर वीड मतलब वो केमिकल से रेसिस्टेंट वो वीड प्लांट हो जाए या वो जीन उस वीड प्लांट में पॉलिनेशन के थ्रू चला जाए। तो सुपर वीड बन जाएगा तो वो वीड कभी खत्म ही नहीं होगा, केमिकल से खत्म ही नहीं होगा, सुपर वीट बन सकता है, ऐसा कंसीक्वेंस हो सकता है। जेनेटिक कंसीक्वेंस द आर्टिफिशियल इंसर्शन ऑफ जीन इनटू ऑर्गेनिज्म कुड डिस्टेबलाइज दैट ऑर्गेनिज्म इनकरेजिंग जेनेटिक म्यूटेशंस दैट कुड बी डेट्रिमेंटल आदर टू द एनवायरनमेंट टू ह्यूमंस और बोथ। इंसर्शन ऑफ द डिजायर्ड जीन इनटू अ क्रॉप जीनोम कुड एक्टिवेट और रीएक्टिवेट अदर जीन्स कॉजिंग अनइंटेंशनल कंसीक्वेंसेस। मतलब ये कि आपने दूसरे ऑर्गेनिज्म का जीन डाला टू ऐड न्यू कैरेक्टर्स इन योर प्लांट, लेकिन आपने जो जीन डाला दूसरे वाला वो कैसे अंदर जाकर के सेल में दूसरे जीन को प्रभाव डाल रहा है, दूसरे प्रोटीन को प्रभाव डाल रहा है, वी डोंट नो। सो इट मे काउज सम डिफरेंट इफेक्ट ऑन ऑर्गेनिज्म हु आर कंज्यूमिंग दैट। उसमें जो आपने जीन डाला दूसरे ऑर्गेनिज्म का ताकि ये अच्छा कैरेक्टर आ जाए, उसके कारण वो जीन तो अपना कैरेक्टर शो कर रहा है लेकिन वो अलग से दूसरे के साथ भी इंटरेक्ट कर रहा है, जिस कारण वो प्लांट का दूसरा कैरेक्टर लॉस हो सकता है। एनिमल्स में भी जीएमओ पोज अ पोटेंशियल रिस्क टू इंसेक्ट्स पर्टिकुलरली दोज इन्वॉल्व इन पॉलिनेशन ऑफ जीएमओ क्रॉप्स। पॉलिनेशन हवा से भी होता है, इंसेक्ट से भी होता है, बर्ड से भी होता है। तो बर्ड जो खाया रेसिस्टेंट वाला जीन उसमें चला गया तो वो इंसेक्ट हो सकता है कि उसमें नए कैरेक्टर आ गए, रेसिस्टेंट कैरेक्टर आ गए, या वो खुद मर गया उस टॉक्सिक प्रोटीन के कारण। सो दैट कैन अफेक्ट ऑल दिस, पॉलिनेटिंग जो ऑर्गेनिज्म है उस पर इफेक्ट हो सकता है। बहुत सारे मधुमक्खी जो पॉलिनेशन कर रहे हैं, मान लो कि आपने उस प्लांट को ऐसा बनाया इंसेक्ट रेसिस्टेंट बनाया दैट वो जो मधुमक्खी का पॉलन लिया मधुमक्खी में अगर चला गया वो तो मधुमक्खी का पॉपुलेशन इफेक्ट हो सकता है, मधुमक्खी खत्म हो सकती है, वो चींटी खत्म हो सकती है उस नए जीव के कारण, क्योंकि तो नेचुरल नहीं है वो इंसेक्ट उसको पॉलिनेट करने के लिए पॉलन ग्रेन यहाँ से वहां ले जा रहा है, उस दरमियान उस इंसेक्ट पर प्रभाव पड़ेगा तो इंटायर पॉपुलेशन उस इंसेक्ट का डेंजरस डेंजर में आ सकता है। ये सारे स्पेकुलेशंस हैं। ह्यूमन हेल्थ इज आल्सो एट स्टेक समटाइम्स। जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म और जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट्स में क्रिएट न्यू एलर्जेंस और अनइंटेंशनली कन्फर एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस इन ह्यूमन। मतलब जो आप जेनेटिक मॉडिफिकेशन उस फूड में किए तो उसमें हम जो जीन डाले हैं उसका जो प्रोटीन बना वो तो आपके शरीर में जाएगा, वो प्रोटीन फॉरेन प्रोटीन है, दैट इज नॉट नेचुरल जो उस प्लांट को आप पार्ट को खा रहे थे। सो इट मे काउज एलर्जी, सम टाइप्स ऑफ एलर्जी, और इट मे काउज सम अदर एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस, है ना। तो आप में एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस हो गया, आपके जो गट्स में जो बैक्टीरिया है उसमें, तो जब नेचुरली आप एंटीबायोटिक खा के जिस बैक्टीरिया को आप खत्म करना चाह रहे थे बट दैट बैक्टीरिया बिकम्स रेसिस्टेंट बाय कंज्यूमिंग दैट प्रोटीन और बाय इंटरैक्टिंग बाय दैट प्रोटीन, तो क्या होगा कि आप पर जो एंटीबायोटिक का प्रभाव होता था जब कुछ बुखार लगा कुछ इन्फेक्शन हुआ तो एंटीबायोटिक खा रहे बट आप में जो बैक्टीरिया है इन्फेक्शन वाला वो भी रेसिस्टेंट हो गया। सो एंटीबायोटिक विल नॉट अफेक्ट, इट विल नॉट काउ किल दैट बैक्टीरिया, ये हो सकते हैं। सो एज पार्ट ऑफ टेक्निक्स जीन्स दैट कन्फर एंटीबायोटिक्स रेसिस्टेंस आर इंसर्टेड इनटू जीएमओ एज मार्कर्स।
but they could confer assistance to these antibiotics when consumed by the humans. However, the gene introduced into the potatoes were already known to be toxic to mammals. कहीं कहीं देखा गया कि कुछ कुछ लोगों में जो बाहरी प्रोटीन डाला गया है टोमेटो पोटैटो में, इट कैन काउज सम माइल्ड डिजीज, बट देर इज नो मच साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन हैज बीन कैरिड आउट टू प्रूव दैट एनवायरमेंट. गोपाल जी, गोपाल जी, आई विल ऐड हियर, आई वुड लाइक टू ऐड, यस, ये जो आलू जो होता है गोपाल जी, उसमें जो कोई कोई आलू जब हम निकालते हैं उसमें ग्रीन पोर्शन जो हो जाता है आलू में, वो मतलब आई मस्ट बी फ्रैंक, वो बहुत खतरनाक है. वो जो आलू का हरापन होना, उसको जो हम लोग खा लेते हैं गलती से, तो वो मतलब बहुत ही खतरनाक है. ये हमें केवल आपको ऐड करना था. थैंक यू. यस यस, बट वो आलू का ग्रीन होना उसका जेनेटिक मॉडिफिकेशन नहीं है. आलू का जब ऊपर मिट्टी नहीं डालते हैं ना, वो जब लाइट का कंटेक्ट में जो आलू का ट्यूबर रहता है वो भी ग्रीन हो जाता है. मिट्टी डाला जाता है ना आलू में, तो वो आलू जब ऊपर रह जाता है वो भी ग्रीन हो जाता है. जो लोग आलू उपजाए होंगे वो बताएंगे, मैंने भी उपजाया है. जो आलू मिट्टी के अंदर है वो तो नहीं ग्रीन होता, जो ऊपर हो जाता है ना थोड़ा सा, वो ग्रीन हो जाता है. इन्वायरमेंटल डिस्ट्रक्शन, मोस्ट जीएमओ सीड्स आर जेनेटिकली इंजीनियर टू बी हर्बिसाइड टॉलरेंट, रेसिस्टेंट टू इंसेक्ट इन्फेस्टेशन एंड डिजीज. एनवायरमेंटलिस्ट वरी दैट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ genetically modified crops may encourage farmers to increase their use of herbicides and pesticides, which will raise human consumption of dangerous toxins. GM crops also manufacture their own pesticides, which puts further poison into humans and soil and may cause unforeseen change in the environment. Matlab pesticide ka upyog aap zyada, herbicide ka zyada karenge aap to kill the herbs, that weed, तो वहां पर कंसिक्वेंस हो सकता है कि वो ज्यादा इन्वायरमेंट में जाएगा थ्रू रेन, रेनफॉल एंड अदर थिंग्स. ये सारे कंसिक्वेंस हैं, निगेटिव कंसिक्वेंस. सो थैंक यू, दिस इज माई कोट. सूरज ना सही दीपक तो बन ही सकते हैं. सूरज बनने की चेष्टा करेंगे तो सूरज इतना नहीं चमक पाए, लेकिन आसपास को तो चमका सकते हैं. सूरज इतना एनर्जी ना दे पाए, सूरज इतना ऊर्जा प्रकाश ना दे पाए, लेकिन सूरज की तरह तपेंगे तो एटलीस्ट आप अपने सराउंडिंग को तो ऊर्जा दे ही पा सकते हैं, सराउंडिंग को प्रकाशित कर ही सकते हैं. सो थैंक यू वेरी मच फॉर दिस इनिशिएटिव. नाउ इट्स ओपन फॉर क्वेश्चन आंसर. यू ऑल आर वेलकम. आई एम यूजिंग ऑल द फेसबुक, लिंक्डइन, ट्विटर्स एंड ऑल दिस प्लेटफॉर्म्स. सो आई हैव ट्राइड टू क्विकली समराइज. इफ यू हैव क्वेश्चन प्लीज बताइए. गोपाल जी, मैं केवल सप्लीमेंट कर दे रहा हूँ, और अगर मैं सप्लीमेंट ये कर रहा हूँ, अपना ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है. ये केवल सबों के लिए है, हिंदू हो, मुस्लिम हो, क्रिश्चियन हो, पारसी हो, जो भी हो. खाना खाते समय आप अन्नपूर्णा देवी को का ध्यान कीजिए, उनको थैंक यू दीजिए. जो मैं करता हूं इसीलिए मैं सबको शेयर कर रहा हूं, सो दैट कि जितने इस ग्रुप में लोग हैं वो हेल्दी रहें, लंबी आयु जिए, सभी 100 साल 120 साल तक कम से कम जिंदा रहें. उसमें पहले जो सच है, यदि आपको भूख नहीं लगेगी तो आप खाना कैसे खाइएगा. हमारी स्वर्गीय माता जी कहती थी क्षुधा हरे व्याधि. तो मैं पहले अन्नपूर्णा देवी को थैंक यू बोलता हूँ कि माता तुमने भूख भी दिया है और भोजन भी दिया है. यदि तुम भूख नहीं दोगी तो भोजन दोगी तो हम खाएंगे कैसे. तो मेरे बस में कुछ भी नहीं है, ये मैं थोड़ा इलाबोरेट कर दे रहा हूँ. माँ तुमने भूख दिया है, भोजन दिया है, प्यास दिया है, पानी दिया है. मेरे भोजन को और मेरे पानी को अमृत बना दो. अमृत मीन्स प्योर बना दो, ताकि हम वो हमारे शरीर में उसको हम डाइजेस्ट करें, एसिमिलेट करें और उसको हमारे ब्लड स्ट्रीम में जाए और हम उससे स्वस्थ रहें. तो यहाँ इतना लंबा चौड़ा नहीं, ये मैं इलाबोरेट कर दिया. जो भी हैं, माता अन्नपूर्णा को एक बार याद करके तब खाना शुरू कीजिए, उसका बेनिफिट मिलेगा. अब मैं पिछले हफ्ते का ही एक्सपीरियंस शो कर रहा हूँ कि थोड़ा सा हमको ऑल ऑफ ए सडन किसी कारण से लूज मोशन हुआ. मैंने ना तो कोई मेडिसिन लिया, ना कोई मैंने कुछ उसके लिए परेशान हुआ, ना चिंतित हुआ. आई ओनली प्रेड माता अन्नपूर्णा एंड
ठीक है, उसमें मैंने चिनिया केला खाया एज ए मेडिसिन, बट नॉट मेडिसिन. आई ऑलवेज अवॉइड एनी सॉर्ट ऑफ मेडिसिन फॉर माई हेल्थ अंटिल अनलेस इट इज वारंटेड. अब नहीं खाएंगे तो नहीं काम चलेगा. तो मैं बस खाना खाता रहा, माता अन्नपूर्णा को अपने मैंने समर्पित कर दिया. मैं आपके सामने बैठा हूँ, आई एम फिट एंड फाइन. तो यही मेरा विनती है, सभी लोग खाना खाते समय माता अन्नपूर्णा को जरूर याद करें, उनको धन्यवाद दें पहले कि आज तक माता अन्नपूर्णा के आशीर्वाद से आप स्वस्थ हैं, और जो आगे आने वाला जो समय है, जो खाना है, यदि उसमें कुछ खराबी चीज भी हो, फूड पॉइजनिंग भी हो रहा हो, माता अन्नपूर्णा विल असिस्ट यू, विल हेल्प यू, सो दैट आप वो खाना नहीं खा पाएंगे. ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है. थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू. ये कुछ पूछना चाह रहे हैं जी, को 8:30 जाना है और कुछ कमेंट भी करेंगे और कुछ पूछना चाह रहे हैं. और अगले गोपाल जी, इट वॉज अ वंडरफुल एक्सीलेंट लेक्चर बाय यू. थैंक यू सर. योर पीपीटीज वर वेरी विविड, वेरी क्लियर. And we could follow. I'm not very good in preparing PPT, but I have tried to add some points. आपके पॉइंट बड़े अच्छे थे और हम सबको समझ आ गया है कि ये क्या होता है. मेरे को एक दो क्वेश्चन है छोटे छोटे. What are the disadvantages of GM food and how can we make them advantageous? एलर्जिक हो जाता है उसको, जैसे हमने दिखाया आपको डिसएडवांटेज में या रिस्क में कि एलर्जेंस कुछ होते हैं जो फॉरेन प्रोटीन. सपोज वी आर कंज्यूमिंग द जीएम टोमेटो, जीएम पोटैटो, सो दैट प्रोटीन मे काउज सम एलर्जिक इफेक्ट ऑन सम पीपल. एक ये. दूसरा कि कुछ पॉपुलेशन में, मान लीजिए कि आपको पता होगा, आप चूंकि माइक्रो के हैं, हम मार्कर जीन डालते हैं, जीन गया कि नहीं उसमें, जेनेटिक मॉडिफिकेशन हुआ कि नहीं. सो मार्कर जीन में भी रेसिस्टेंट, एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस, सो वो जब हम कंज्यूम करते हैं, जो हमारे जो फ्लोरा है, गट फ्लोरा, उसमें वो अगर चला गया तो दैट बैक्टीरिया मे बिकम रेसिस्टेंट टू दैट एंटीबायोटिक. तो जब हम बीमार हुए, एंटीबायोटिक का यूज क्या है कि हमारा जो इन्फेक्शस बैक्टीरिया है या वो मरे, बट वो तो हो गया रेसिस्टेंट ड्यू टू कंज्यूमिंग द जीएम फूड, तो वहां पर एंटीबायोटिक विल नॉट वर्क. सो बीमार जो पड़ा इन्फेक्शन के कारण, वो बीमार ज्यादा दिन तक रहेगा या तो अल्टरनेट ड्रग दिया जाएगा. नाउ दिस पीपल आर फेसिंग, एंटायर वर्ल्ड इज फेसिंग दैट एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस, है ना, कि एंटीबैक्टीरियल रेसिस्टेंट वाला बहुत सारा चल रहा है आजकल, है ना, कि उसके लिए अलग अलग ड्रग्स, अल्टरनेट ड्रग्स बनाए जा रहे हैं. तो ये सारे कॉन्सिक्वेंस है सर. और जैसे जीएम क्रॉप को जहाँ ग्रो करते हैं, उसके जो साइड में जो नेचुरल क्रॉप है उस पर प्रभाव पड़ सकता है ना, पॉलिनेशन हो सकता है जिस कारण. और जो जीएम क्रॉप से उसकी प्रोडक्टिविटी चूंकि ज्यादा होती है, तो ज्यादा लोग अगर वही उपजाएंगे, तो जो बहुत सारे क्रॉप्स हैं कोर्स ग्रेन वाले, जैसे बताए मकई, रागी, ये सब, उसका लोग उपयोग कम करेंगे, तो अल्टीमेटली क्या होगा, इट विल काउज डाइवर्सिटी लॉस समटाइम. तो इसका लॉन्ग टर्म कंसिक्वेंस हो सकता है. बिल्कुल बिल्कुल. देयर इज नो कंक्रीट. सर जी, सर बोलिए सर. हाँ विद्यानंद जी बोलिए. एक्चुअली सर मेरा क्वेश्चन था सर. बोलिए. अभी आपने जो बताया, जब प्लीज लेट मी आस्क वन क्वेश्चन. यस सर बोलिए. ओके ओके. सम कंट्रीज दे हैव बैंड जीएम फूड कंप्लीटली, सम कंट्रीज, व्हाई हैव दे बैंड द जीएम फूड? नहीं नहीं नहीं, अब बैन करने के तो आप समझो, इंडिया में भी बैन है जीएम फूड, है ना जी. पॉपुलेशन डिसाइड्स. हमने बहुत सारे ऐसे सरकार को
मुख्यमंत्री बनाया, जब दूसरे लोग देखते हैं बोलते हैं भाई आप सातवीं पास को कैसे मुख्यमंत्री बना दिया, इसका मतलब ये नहीं पूरा इंटायर राज्य ही सातवीं पास था, लेकिन सातवीं पास को बनाया ना मुख्यमंत्री, किसी ने प्रधानमंत्री। सो सपोज यू आर कंसीडिंग टेकिंग एग्जांपल्स ऑफ सम कंट्री जहां मतलब साइंटिफिक टेम्परामेंट कम है, हम बताते हैं, जैसे आपको एक क्रॉस क्वेश्चन करता हूँ सबके लिए, क्या हम अपने बच्चे को भी मैं बताता हूँ, बच्चे में इस क्लास में, क्या हम सांप का जहर पी सकते हैं कि नहीं पी सकते हैं? How many of you are agree? ठीक है, that's right. बताइए, सांप का जहर जो नॉन साइंटिफिक होगा बोलेगा नहीं पिएंगे, लेकिन हम साइंस के, अगर हमारे एलिमेंट्री कैनाल में घाव नहीं है, so we can drink that venom. Snake venom can be consumed because it will be digested by our enzymes, digestive enzyme. I'm not saying that people can try. दूसरा उसमें नेचुरल रिसोर्स ही बहुत ज्यादा है जिसके करके आप पेट भर सकते हैं, so why they will go for that, because it has other consequence ki corporate investment zyada hota hai, corporate ka control, yahan par bahut sare logon ne Monsanto ka virodh kiya, because ek GMO jitna humne ek ghanta mein dikha diya aisa to banega nahi, it takes decades to produce successful GM food, GM crops, so usme jo investment hua they will charge, so koi corporate wala hi karega, so they will sell the seed with their own cost, वो अपना दाम लगाएगा, आप सोचते हैं 5 रुपए मिल जा रहा है, 10 रुपए मिल जा रहा है, तो 50 रुपए दे रहा, but you are not seeing how much invested they have, आप समझ रहे हैं? So जो country का तो ऐसा है ना सर, अलग अलग region में अलग अलग type का dominance है, scientific country कौन कौन है वहां पर क्या consequence चल रहे हैं, plus policy making there are different ways है ना, क्यों बंद हुआ मुझे नहीं पता, ना ही उसमें मैंने ज्यादा सर्वे किया, but these are some of the regions. ठीक है, थैंक यू, वेरी गुड, वेरी गुड आंसर, वेरी। तो यहाँ पर ये गोपाल जी, एक हम एक दवा नहीं कहेंगे, वो अल्की बेस्ड कैप्सूल है, का नाम मैं धीरे धीरे बोल रहा हूँ, सुनोवा एस्पिरिलुना। इसमें आदमी के, ह्यूमन बींग के बॉडी में जितने प्रोटीन चाहिए उस एक कैप्सूल में सारे प्रोटीन अलगी से बने हुए हैं, इसकी मार्केटिंग हो रही है, लेकिन बहुत कम लोगों को मालूम है, इसीलिए मैं इस हाउस को बता रहा हूँ, एक एक कैप्सूल डेली खाएंगे, क्योंकि आपको जो भी आप डाइट लेते हैं उसमें सारा प्रोटीन आपको नहीं मिल पाता है बॉडी को, कि भाई मैं रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ, एक 51 और समथिंग लाइक दैट इतने तरह की प्रोटीन डेली चाहिए, तो सुनोवा एस्पिरिलुना ये अपने सर, इंडिया सर, में उपलब्ध है, एस्पिरुलिना का कल्चर हो रहा है, वो प्रोटीन कंटेनिंग अल्गी है ना, ये बहुत दिन से चल रहा है, दिस इज नॉट न्यू, साइंटिफिक कम्युनिटी के लिए नया नहीं है, बायोलॉजी वाले के लिए, नॉर्मल के लिए नया है, और आप समझिए यस यस क्या होता है, मैं हाउस को बताना चाह रहा होता है ना सर, इसका आप देखो कि यहाँ शाहरुख खान और ये गुटखा का प्रचार करता है, वो भी लोग बहुत शौक से खाते हैं ना, समझ रहे हैं ना, साइंटिफिक और जहाँ जिस साइंस वाला चीज का प्रचार होता है, हम यहाँ गांव में 15 दिन से हैं, बहुत सारे लोगों को हमने बोला कि आई विश टू टेक लेक्चर बिकॉज आई हैव क्वालिफाइड JNU नेट, उन्होंने नीट पढ़ा, नेट TRF होता है ना, हम फर्स्ट रैंक करते, बट यू विल सी कुछ यूनिवर्सिटी को सर एडमिनिस्ट्रेशन ने कुछ यूनिवर्सिटी पूरे यूनिवर्सिटी को 1 महीना से बंद रखा है ड्यू टू इलेक्शन, सोच लो लोगों का यू क्राई नहीं हो रहा है, कुछ कॉलेज में टीचर नहीं आ रहे हैं, कुछ कॉलेज में बच्चे नहीं आ रहे हैं, so I am ready to deliver lecture free of cost, but they don't have all these things, कहीं student नहीं है, कहीं teacher नहीं है, कोई teacher नौकरी कर रहा, 3 लाख का ले रहा, जाना नहीं चाह रहे, कुछ university के vice chancellor चाह रहे हैं, but वो university सरकार ने election के लिए पूरा university का infrastructure ले लिया है PM ने, that is consequence, आप समझ रहे हो कितना हम sensitive हैं और कितना nation के लिए सोचते हैं, ये अपने आप को हमको introspect करना पड़ेगा। हम आज ही इस संगीत वर्मा सर हैं, वो CM साइंस के हुआ करते थे प्रिंसिपल, मैंने देखा वो खुद उनका बास्केट में कटोरा में ले जाकर के चाबी और खोलते थे जब नॉन टीचिंग का स्ट्राइक हुआ करता था, नाउ व्हिच प्रिंसिपल विल डेयर टू ओपन द कॉलेज क्लासरूम व्हेन देयर इज अ स्ट्राइक,
वी ऑल आर ट्राइंग टू सेव आवर लाइफ आवर डिग्निटी भले वो देश और वो इंस्टीट्यूशन बाहर में चला जाए हम नहीं आप भी दिस यस बिल्कुल सर एक्चुअली मेरा ये क्वेश्चन था सर आपने जो गोल्डन डाइस के बारे में बोला जो करीब दो दशक पहले की बात है जब गोल्डन डाइस नया नया इंट्रोड्यूस हुआ था तो फिलीपींस में बहुत जोर शोर से बनना शुरू हुआ था प्रोडक्शन पर जियांग फूड का सर कंसिक्वेंसेस जो है वो एनवायरमेंट के अंदर अप्रोक्सिमेटली मोर देन 5 ईयर के बाद देखने को मिलता है 10 ईयर के बाद देखने को मिलता है अब जाके इस अभी 2024 में एक वहां पर कोर्ट में सर्वे हुई सर ये पता चला कि जो गोल्डन राइस से उससे चाइल्डहुड ब्लाइंडनेस होता है और पूरी गवर्नमेंट ने गोल्डन राइस चाइल्डहुड ब्लाइंडनेस मतलब नवजात बच्चे अंधे पैदा होते हैं तो अभी जाकर के उसकी गवर्नमेंट ने गोल्डन राइस को पूरी तरह बैन किया है तो मेरा क्वेश्चन ये है सर कि क्या हम ये कैपेबल है आज की डेट में कि जीएम फूड को प्रोड्यूस करने के बाद भी उस पर ट्रस्ट कर सके इथिकली उस पर भरोसा कर सके कि फ्यूचर कॉन्सिक्वेंसेस नहीं होगा अभी इंडिया का एग्जाम्पल लेते हैं सर जैसे कोविशील्ड वैक्सीन हुआ था सब ने डोज ले लिया अब जाके पता चला कि ये थ्रोम्बोसाइटोपेनिया सिंड्रोम को कॉज करता है और इससे हार्ट अटैक कॉज हो सकता है क्योंकि ये PF4 कीमोकाइंस को प्रोवोक करता है इसे बॉडी में प्रोड्यूस होता है जिससे लोग रेयर केस में ही हार्ट अटैक होता है तो मेरा क्वेश्चन ये क्या हम इसके लिए रेडी हैं जीएम फूड के लिए क्या हमारी कंट्री या हमारी गवर्नमेंट क्वेश्चन हो गया तो मैं बोलूं सर भाई हवाई जहाज से एक्सीडेंट हो रहा है ना तो हवाई जहाज चलना छोड़ देंगे यू हैव टू सी बोथ साइड्स जब हम बच्चा थे ना गाँव में तो मोटरसाइकिल कोई खरीदा गांव में तो बूढ़ा लोग सब बोलते थे मर जाएगा इतना स्पीड से चला रहा है अब हर घर में हो गया यू हैव टू सी बोथ साइड्स बट कौन सा बेनिफिशियल है कौन सा आप कर सकते हैं पुराना लोग जब हवाई जहाज पर जाते हैं माँ को लाए तो बोले अरे हमारा ये हो जाएगा हार्ट ये हो जाएगा वो हो जाएगा आप समझो कौन सा ऐसा साइंटिफिक डिस्कवरी है जिसमें साइड इफेक्ट नहीं है मुझे बताइए एनी सिंगल एग्जाम्पल्स अब कोविशील्ड की आप बात बोल रहे हो This consequence जो आप बोले ना ब्लड क्लॉटिंग दैट इज इन मिलियंस इन वन और आप संस्कृत की अभी नागेश झा सर बोल रहे थे उसकी बोला जाता है कि अगर yes, yes. एक परिवार को बचाना हो तो एक आदमी का सैक्रिफाइस करना हो तो वी शुड डू टू सेव वन फैमिली और अगर पूरे गांव को बचाना हो एक परिवार का अगर सैक्रिफाइस करना हो तो वी शुड डू दैट पूरे देश को बचाना हो तो एक गांव का सैक्रिफाइस करना हो तो आप बोलो कि जो कोरोना का टाइम था वहां तो लोग मार करके लेते थे लंबर लगा के पैरवी करके वहां वैक्सीन लिए जा रहे थे जहां पर पूरा इंटायर पॉपुलेशन वाइप आउट होने के इसमें था वहां पर ने अगर 10 लाख लोगों को हो जा रहा वो कंसिक्वेंस आप ठीक है हर इंडिविजुअल गोपाल जी मैं एक बहुत खराब इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ एक सफदरजंग वही दिल्ली के ही हैं सफदरजंग हॉस्पिटल के जो डायरेक्टर थे हमारे जूनियर थे और उन्होंने वैक्सीन क्यों नहीं ली उनकी धर्मपत्नी उनका बेटा काक नहीं पापा नहीं लेना है एंड ही डाई वैक्सीन नहीं लेने के कारण उसकी मृत्यु हो गई वो नेत्रहार का मेरा जूनियर था ये मैं सच्ची बात बोल रहा हूँ वर्ल्ड में आप देखो ना कि था कि आधा पॉपुलेशन वाइप आउट हो जाएगा खत्म हो जाएगा आधा पॉपुलेशन आपको अभी काउंट हो रहा है कि भाई हार्ट ब्लॉक हो जा रहा है ये हो जा रहा है 10 लाख में 1 लाख लोगों का हो जा रहा है बट ये सोचो कि आधा पॉपुलेशन खत्म हो जाता किस वैक्सीन का साइड इफेक्ट नहीं होता किस ड्रग का साइड इफेक्ट नहीं है पैरासिटामोल का साइड इफेक्ट नहीं है हु विल गिव गारंटी बट यस प्राइमरी जो लेवल पर जो इन्वेस्टिगेशन हो रहा है प्राइमरी लेवल पर जो उसके लिए जो करना चाहिए रेगुलेटरी वो और ज्यादा टाइटली हो 15 साल बाद क्या होगा उसका कंसिक्वेंस नो वन कैन गिव गारंटी और इसीलिए साइंस में तो ऐसे ही होता है नेचर और साइंस का तो चलता रहेगा भाई कि आप साइंस में जो भी कर रहे हैं आप सोचो अगर इंसुलिन नहीं होता थोड़ा इमेजिन करिए डायबिटीज के लिए इंसुलिन लेते हैं नहीं होता कितना कष्टकर जिंदगी होता डायबिटिक वाले का और आजकल सब थोड़ा इंजेक्शन ले ले रहे हैं साइंस में प्योर लाइफ आपको देखना है भाई हाँ बोलिए कहने के लिए सर देखा जाए इंडिया तो मेडिसिन का हब है बहुत चीजों का हब है पूरा इंडिया वर्ल्ड में पर टेस्टिंग फैसिलिटी तो अवेलेबल ना के बराबर है क्या है हमको दूसरे टेस्टिंग फैसिलिटी तो ना के बराबर इंडिया के अंदर है और कहने के बात यह है सर कि मतलब हम खुद प्रोड्यूस करते हैं प्रोडक्ट को पर हमको बाहर समझना पड़ता है कि हमारे प्रोडक्ट में खामियां हैं जैसा सर ने बताया था ना एमडीएच मसाले का नहीं
इंडिया में हम लोग को आई एम प्राउड ऑफ इंडिया और मैं चुटकल इंडस्ट्री की जो लैब है जो भी है मैं नाम नहीं ले रहा हूँ, एक का नाम खाली जयपुर के ले रहा हूँ सिपला, यहाँ सारी टेस्टिंग फैसिलिटी है, सारा चीज है, लेकिन यही है कि हम लोग को जानकारी नहीं है। नंबर वन प्रॉब्लम तो यह है। नंबर टू, नंबर टू विद्यानंद झा का क्वेश्चन कुछ अलग है। विद्यानंद झा क्वेश्चन है कि जितना पॉपुलेशन उसके मुताबिक होना चाहिए ना। हाँ, टेस्टिंग फैसिलिटी है भी तो सेंट्रलाइज है, एक जगह पे आके सिमट सा गया है। दवा प्रोड्यूस हो रहा है हिमाचल प्रदेश में, सारे दवा प्रोड्यूस हो रहा है हिमाचल प्रदेश में। उस सारे का क्वेश्चन का आंसर एक ही है भाई विद्यानंद झा, आप सुनो। एक यूनिवर्सिटी में 32,000 बच्चा मिथिला यूनिवर्सिटी में पास करता है, लेकिन क्लास करने के लिए वहां पर 3200 बच्चा नहीं जा रहा है, समझ रहे हो आप? आप समझो पूरा पूरा मिथिला यूनिवर्सिटी का हमने नाम ले चुके, हमने भी बीएससी किया हुआ है, 5 साल में लोग कर रहे हैं और कहीं हल्ला नहीं हो रहा है। 3 साल का कोर्स 5 साल में, तुम तो गुजरात से कर रहे हो मिथिला से भाग के, है ना? हम भी मिथिला से भाग के वहां। आप सोचो, सोचो कि सर्टिफिकेट सीकर्स आर मोर देन नॉलेज सीकर्स। अभी अमिताभ सर ने सर्कुलेट किया और बहुत कम लोग आए, जबकि उसमें कोई खर्च नहीं लग रहा, कोई पैसा नहीं है, क्लास है, टीचर है, स्टूडेंट नहीं है, स्टूडेंट एग्जाम देने जा रहे हैं। ऑल दीज आर टाइप ऑफ अ करप्शन, समझ रहे हो आप? गोपाल जी मैं एक और आपकी आपको समर्थन करते हुए मैं अपना ही एग्जाम्पल दे रहा हूँ। मैं 68 साल का हूँ, ये सच्ची घटना है। 1974 बैच का मैट्रिकुलेशन का टॉपर नागेश झा था, मैं था, लेकिन हमारे जो भी दोस्त थे, नाम नहीं लूंगा अभी इस फोरम में, उसने फर्जीवाड़ा करके वो खुद टॉप हो गया। वो मारवाड़ी बच्चा भागलपुर का था, वो अभी घींच घास के डॉक्टर बन के कहीं है, लेकिन जो टैलेंट है वो उसमें नहीं है। और उसके बच्चे अभी जो है सो ब्ला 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 वो मैं नहीं बोलूंगा। तो जो प्रतिभा है वो मैं विद्यानाथ झा जी को बोल रहा हूँ, वो छुपती नहीं है। इसी के मैंने अपना एग्जाम्पल दिया, आई वॉज द रियल टॉपर ऑफ 1974 बैच मैट्रिकुलेशन ऑफ बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड, बट दैट एक्स वाई जेड हैज डिड द मिसशीप। फर्स्ट रैंकर था जेएनयू में एंट्रेंस एग्जाम में, एंड आई एम वर्किंग इन प्राइवेट इंस्टीट्यूशन, आप समझ रहे हो? सो वी विल नॉट डिस्कस ऑल दिस थिंग्स, वी ऑल नो, है ना? वी शुड ट्राई टू इंप्रूव। अब हम चाहेंगे गोपाल जी, अब हम चाहेंगे हमारे स्पेशल गेस्ट शैलेंद्र श्रीवास्तव को सुनना, शैलेंद्र श्रीवास्तव जी उनका कमेंट सुनना चाहेंगे, और इफ यू वांट्स टू ऐड समथिंग वो ऐड कर सकते हैं। शैलेंद्र श्रीवास्तव साहब। यस शैलेंद्र श्रीवास्तव साहब। हाँ जी, कमेंट्स भी आ रहे हैं। सर आपकी आवाज कम आ रही है श्रीवास्तव सर। सर माइक को मुंह के पास रखिए सर, तब आवाज आएगी सर। माइक को अपने मुंह से सटा के रखिए। जो भी कमेंट्स आ रहे हैं इन्फॉर्मेटिव adding to the quality and value session, और जैसा कि अभी इतने अच्छे से साबित हो रहा है कि modified आज के डेट में यूज कर रहे हैं जाने अनजाने में, that has become healthy of present and future। हमारी ये जरूरत जो हो सकती है कि उसी रॉ मटेरियल में हम किस तरह से अधिक आउटपुट प्राप्त करें, दैट इज द मेन फैक्टर एंड ऑल दीज इंप्रूवमेंट्स। एक हद तक तो आउटपुट से साउंड आपका साउंडिंग आ रही है आपकी।
मेरी आवाज मेरी आवाज क्या पहुंच नहीं पा रही? नहीं, वो आपका माइक नजदीक ले लीजिए। तो ये जो क्वांटिटी आस्तीन आई उसी को मैनेज करने ये हमारी दौलत वहां तक तो ठीक, वहां तक इसका यूज हो रहा है उतना भी चाहिए, लेकिन प्रकृति में छेड़छाड़ कहीं ना कहीं से उसका साइंस हमारा बहुत कठिन किया, लेकिन अभी समग्र अभी भी एक हद तक उसका संशोधन काफी स्थगित कर सकते हैं। तो जिस हद तक हमने संशोधन स्थगित कर रखा है उसी हद तक हमारी तारीख पहुंच गई है, जबकि प्रकृति अगर इतनी अद्भुत है उसने इतना आपको सिस्टम क्रिएट हर चीज हमारे मन में जो अपने आप सर आवाज नहीं आ रही है सर, बिल्कुल आवाज नहीं आ रही, कोई बात नहीं सर। आप जैसे विद्वानों को हमने बहुत अच्छे से सुना और इस मॉडिफाइड जेनेटिकली मॉडिफाइड के प्रति हमें सावधान भी रहना है और कॉशस होकर के आगे बढ़ना है, क्योंकि हमारी ये कमियों को पूरा करने में बड़ा योगदान। एक तरफ जो क्वांटिटी बढ़ा कर जितनी मात्रा में आवश्यकता होती है उसमें उतनी ही लागत में ज्यादा पैदावार करके उसकी लागत को भी कम कर रही है, तो अपने वंचित वर्ग जैसे कि भारत में बीपीएल है, बीपीएल ऑफ कॉर्पोरेट प्लान, तो ऐसे लोगों को हम सस्ते में तो ये संभावना भी बढ़ रही है। बस इतना सा ध्यान रखना है कि इसके जो साइड इफेक्ट है उसको जितना हम मिटिगेट कर सके कम कर सके उतना ही हमारी सफलता का रूप है, वरना हमारे दिक्कत आगे बंद करके हमको लेकिन साथ ही साथ प्राकृतिक रूप से हमारे पास क्योंकि एक बार वो खत्म हो गया तो फिर उसको पाने की जो जद्दोजहद वो बहुत गतिविधि हो वो तरह से बहुत जातियां विलुप्त हो जाएंगी, तो उसको बचाए भी रखना जो हमारी ओरिजिनल है उसको साथ में बहुत अच्छा आपने कंक्लूजन किया। और अच्छा गोपाल जी एक प्रश्न था कि ये जो बैगन में टमाटर में कद्दू में ये जो तरबूजा है तरबूजा में इंजेक्शन देते हैं और इंजेक्शन देके उसके वेट को बढ़ा देते हैं जिससे ज्यादा पैसा मिलेगा, ये क्या चीज है? ये जेनेटिक मॉडिफिकेशन नहीं है सर, लेकिन क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे प्लांट हार्मोन होते हैं ना, वो हार्मोन का जब वो दे देता है इंजेक्शन तो साइज बढ़ जाता है जी हार्मोन होते हैं, ग्रोथ हार्मोन सब प्लांट के भी होते हैं जो डाल देने से उसके साइज बढ़ जाते हैं, पूजा का रंग लाल हो जाता है, लाल वाला फिर वो अलग चीज है, लेकिन बहुत सारे आप देखेंगे कि जो इस टाइप का कुकुरबिटेसी वाला जो है ना जिसको लत्तर वाला जो भी फ्रूट्स वाला आप देखते होंगे सजमन कद्दू सब जो बोल रहे हैं उसमें उसका साइज बढ़ाने के लिए इंजेक्शन दिया जाता है ताकि उसका साइज बढ़ जाए, वो हार्मोन होते हैं।
आप देखिए ना दूध में कितना दिन से है, अभी तो जीएम क्रॉप आया दूध में इंजेक्शन देके गाय का दूध बढ़ाया जाता था कि नहीं भैंस का दूध, तो ये सब तो नुकसानदेह है ना। बिल्कुल नुकसानदेह है ना, लेकिन क्या है कि आपके पास अल्टरनेट क्या है, बेटर अल्टरनेट है उसके ऊपर में भी रिसर्च होना चाहिए, उसका भी अवेयरनेस होना चाहिए। कभी भी नेचर के साथ खिलवाड़ जो है वो गड़बड़ होगा, लेकिन आपको पहले सरवाइव करना है तब देखना है। क्या घर बनाना कंक्रीट का नेचर के साथ खिलवाड़ नहीं है तो जंगल में रह लेंगे? बिजली जलाना नेचर के साथ खिलवाड़ नहीं है? जूता पहनना नेचर के साथ खिलवाड़ नहीं है? ऑल दीज आवर एक्टिविटीज, इसीलिए हम अपनी आवश्यकताओं को कम करें। मोटरसाइकिल पर चढ़ना नेचर के साथ खिलवाड़ नहीं है, कार पर हवाई जहाज पर चढ़ना, ऑल आर अगेंस्ट नेचर। नेचर ने कब बोला कि आप ट्रेन पर चढ़ के जाओ, आप मोटरसाइकिल पर चढ़ के जाओ, पेट्रोल जलाओ, हवाई जहाज पर चढ़ो? ऑल दीज एक्टिविटी, जब भी आप अपनी आवश्यकता बढ़ाएंगे तो नेचर का दोहन करेंगे, नेचर का दोहन करेंगे तो वही तो हुआ नेचर छत के बाद। इतना मिनिमाइज कर सकते हैं हम अपनी आवश्यकता को ताकि कम से कम नेचर का दोहन हो, प्रकृति का दोहन कम हो। अदरवाइज मानव सबसे स्वभाव से ही सेल्फिश होता है, अपनी आवश्यकता के लिए वो जितना नेचर प्रकृति में चीज है उसका उपयोग करेगा ही। एज ए नॉलेजेबल पर्सन, एज ए साइंटिस्ट, अगर उसको बेटर ऑप्शन आप दे सकते हैं तो करेंगे, उससे रुक थोड़े जाएगा। आप जब नहीं देंगे ऑप्शन तो लोग नेचर करेंगे ही ना। एक घर में कितना कंक्रीट, कितना बालू, गिट्टी, सीमेंट लग जा रहा है, एक आदमी चार चार रूम बना के बाहर रह रहा है और उसका घर पर में कोई नहीं है, कितना उसके लिए नेचर का दोहन हुआ होगा। नेचर थोड़े बोलती है कि आप ईंट ईंट से, सीमेंट से, गिट्टी से, बालू से बनाइए घर। नेचर तो बोलता है कि प्लांट के उसमें रहिए, आप बांस से बनाइए, है ना, उससे बनाइए। कहाँ कहाँ नेचर के साथ आप करेंगे? मोबाइल से रेडिएशन हो रहा है, नेचर ने थोड़े बोला मोबाइल का उपयोग करें आप, इट इज नॉट एक्सप्लॉयटेशन, हर स्टेप में हो रहा है सर। ओके, रहीम शेख, रहीम शेख आप बहुत दिन बाद आए, आपको कुछ पूछना है रहीम शेख? नो सर, थैंक यू सर। ओके नो सर। ओके, हमारे जोशी जी विद्वान हैं, जोशी जी आप धन्यवाद अमिताभ जी, am I audible? मेरी आवाज आ रही है? आपकी आवाज आ रही है। अच्छा, बहुत अच्छा। देखिए गोपाल जी को बहुत बहुत धन्यवाद, सर ने बहुत अच्छा बताया और बहुत साइंटिफिक तरीके से, आप खुद ही साइंटिस्ट हैं। और इस समय नागेश झा जी, विद्यानंद झा, चंद्रेश्वर खान साहब, शैलेन कुमार श्रीवास्तव साहब और शुक्ला जी हमारे ऑडियंस में है, रहीम शेख जी भी है। बहुत बहुत अच्छा, देखिए कि इतना अच्छा भाषण है और बहुत कुछ आपने बताया कि किस तरह से एडोनिन, ग्वानिन, साइटोसिन, थायसिन, यूरेसिल, ये जो वो है मतलब कार्बन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, इन सब के एलिमेंट्स हैं, एलिमेंट्स से बने हुए कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स हैं जो कि जीन्स हैं और इनके कॉम्बिनेशन से तरह तरह के गुण आते हैं। और आज का जो ज़माना है वो तो बहुत प्रोग्रेस पे है, जो प्रोग्रेसिव कंट्रीज हैं उन्होंने इस विधा को चलाने के लिए परमिशन दे रखी है और उसके अच्छे परिणाम भी आ रहे हैं। और कभी भी हम एक्सपेरिमेंट करते हैं तो चांसेस 50-50% रहते हैं, कहाँ ये सही जाएगा या कुछ गलत भी हो सकता है, तो वो तो चांसेस रहते ही हैं। जो कि आपके ये जो आपके वैक्सीन लगी थी उस पे भी लोग नहीं लगवा रहे थे, तो बहुत अच्छी आज की वार्ता रही, सर को बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा सर आपसे एक प्रश्न है कि जैसे कि आपकी जो हाइब्रिड काउज है, मतलब उनका साइज भी कम है, प्रोडक्शन मिल्क का बहुत ज़्यादा है, तो इस तरह की जो ब्रीड हैं एनिमल्स के केस में ये बहुत लाभदायक भी हो रही हैं और लोग इसको अपना भी रहे हैं, तो क्या ये जो आपके साइंटिफिक तरीके से, जेनेटिक इंजीनियरिंग से फ्रूट्स वगैरह पे भी कुछ रिसर्च चल रही है? फ्रूट्स वगैरह फलों पे जो है, फल होते हैं जैसे कि आपके यस सर, बहुत सारे फलों पे चल रही है ना। हाँ,
टेस्ट के लिए या मिनरल बढ़ाने के लिए बताए बनाना आपने इंडिया में ही जी, जी. आयरन कंटेनिंग बनाना बनाया जा रहा है जेनेटिकली इंजीनियर करके केला में ज्यादा आयरन का स्टोरेज हो ताकि जो है ना प्रेग्नेंट लेडी को देखते हुए आयरन का टेबलेट लेना पड़ता है तो आयरन कंटेनिंग बनाना जो है ना जीएम मेथड से जेनेटिकली मॉडिफिकेशन से किया जा रहा है. अच्छा अच्छा बहुत अच्छा सर. और हम चाहेंगे अमिताभ जी से कि गोपाल जी को दोबारा लाएं और सर इसी तरह से जेनेटिक्स बहुत ही इम्पोर्टेंट है. ये तो जेनेटिक इंजीनियरिंग थी तो संभवतः आप जब कहते हैं मेंडल ने इस पर रिसर्च की थी शुरू में मटर के पौधे पर तो उस समय किसी ने ध्यान ही नहीं दिया और उनके डेथ के करीब 100 साल बाद लोगों को पता चला कि जेनेटिक्स का कितना बड़ा एक्सपेरिमेंट मेंडल साहब ने किया. और तो इसी तरह से जेनेटिक्स इंजीनियरिंग जेनेटिक्स क्या है क्या एडवांटेजेस हैं इस पे सर आपसे रिक्वेस्ट करेंगे अमिताभ जी से कि एक लेक्चर गोपाल जी का कराएं. और इतनी सरलता से सर ने आज समझाया इसके लिए सर आपको बहुत बहुत साधुवाद. थैंक यू वेरी मच. बहुत अच्छा लगा आपको. सर मेरा एक क्वेश्चन था सर. विद्यानंद जी हमसे क्वेश्चन था. हाँ एक्चुअली एक कीप दैट टाइप क्वेश्चन था सर. मतलब पूरा टॉपिक हल्का से रिलेटेड है पर थोड़ा फिर मैंने खुद के सीखना चाहिए. एक्चुअली सर मैं एक रिसर्च पेपर पढ़ रहा था इसमें जब 1984 में सर जब चेर्नोबिल डिजास्टर हुआ था ना तो उसमें रेडियो एक्टिव जो ऐश थे राख वो मतलब यूक्रेन से उड़ के करीब करीब स्विट्जरलैंड के घासों तक फैल गया था और वहां से जो वो घास को जो वहां के गाय लोग ने खाया था ना तो घास खाया तो उसके जो मिल्क प्रोडक्शन हुआ और वो मिल्क बाकी ऑल ओवर द वर्ल्ड सप्लाई हुआ तो जो उस मिल्क को ज्यादा कंज्यूम किए थे काफी टाइम तक उसमें कैंसर देखने को मिला. मेरा ये क्वेश्चन था सर. क्या मेरा ये क्वेश्चन था कि जेनेटिक मॉडिफिकेशन इतने हद तक प्रभावित कर सकता है मतलब 2-3 जनरेशन को प्रभावित कर सकता है. जेनेटिक मॉडिफिकेशन तो कितना जनरेशन को कर सकता है प्रभावित. जेनेटिक मॉडिफिकेशन अगर अरे अब आप गैमिट में चेंज कर रहे हो या वेजिटेटिव सेल में कर रहे हो. अब तो माइक्रोबायोलॉजी के हो गैमिट में चेंजेस करना या वेजिटेटिव सेल में. अगर वेजिटेटिव सेल में चेंज किए तो एक ही जनरेशन तक रहेगा. लेकिन अगर आप जो उसके रिजेनरेटिव सेल में गैमिट में चेंज करोगे प्रोडक्टिव सेल में करोगे तो इट विल गो टू नेक्स्ट जनरेशन आल्सो. इट्स कॉमन थिंग है कि नहीं. लेकिन सर मेरा ये था कि गोपाल जी हम आपसे सहमत हैं बिल्कुल सही कर रहे हैं. लेकिन सर मेरा बात ये है कि रेडियो एक्टिविटी से प्रभावित तो घास हुआ था उस घास से प्रभावित गाय हुआ फिर गाय के मिल्क प्रोडक्शन से फिर इंसान प्रभावित हुआ तो ये कितना बड़ा चेन बन रहा है. ऑब्वियसली यार ये तो बहुत पुराना एक्सपेरिमेंट है कि जो डीडीटी का छिड़काव हुआ तो उससे वल्चर का पॉपुलेशन कम हो गए तो 20-25 साल जब हम लोग बच्चे में 11-12 में थे तभी की डीडीटी का प्रभाव से वो फूड चेन में आ गया डीडीटी जिसके कारण हमारे हमारे फूड चेन में हमारे वुमेन के फूड उसमें आ गए जिसके बहुत सारे जो बर्ड्स हैं वो मर गए वल्चर्स मर गए. तो सम मॉलिक्यूल्स कैन गो कैन सर्कुलेट. दूसरा कि रेडियो एक्टिव जो है रेडियो एक्टिविटी का हाफ लाइफ होता है ना तो वो कितना जनरेशन में वो पास ऑन हुआ भैंस में गया या गाय में गया फिर उसका दूध बना इट्स हार्डली 1 ईयर और 6 मंथ साइकिल. इसमें रेडियो एक्टिविटी खत्म तो नहीं होगा समझ लो. बट मेरा क्वेश्चन ये था कि मतलब जो जेनेटिक मॉडिफिकेशन घास के अंदर हुआ क्या जो गाय का काऊ उसको सप्रेस नहीं किया वो भी उसको ऐसे स्टिमुलेट करता गया और वो इंसान में भी स्टिमुलेट हो गया सप्रेस नहीं हुआ. नहीं यार दैट इज नॉट जेनेटिक मॉडिफिकेशन डियर दैट इज एक्युमुलेशन केमिकल एक्युमुलेशन इट विल गो इट गोस टू फूड चेन दैट इज नॉट जेनेटिक मॉडिफिकेशन यू आर गोइंग इन रॉन्ग ट्रैक. That plant have absorbed some radioactive thing and that is going through the food chain into the cattle. It's not genetic modification. That molecule, radioactive molecule, वो एक मैं बता रहा हूँ DDT में genetic modification नहीं है. समझ में आ रहा है? Okay, and now because हाँ बहुत सारे लोग जो है ना dignitaries wait कर रहे हैं. So विद्यानंद जी and other people, you all are welcome to discuss one by one. Also, I have given my number
and few of you are also connected through LinkedIn. Those who are not connected, you can join me on LinkedIn, Twitter, Facebook. I'm using all our YouTube पर ने भी मेरा जो है ना जो सर बोल रहे थे कि recombinant DNA technology या genetic engineering. So generally I take 30 hour lecture on genetic engineering, है ना? बहुत अच्छा सर, एक्चुअली आपने बहुत अच्छी तरीके से बताया है सर, और मैं अमिताभ जी से रिक्वेस्ट करूंगा. जी दोनों लोग एक साथ बोल रहे हैं. मैं सॉरी, हाँ सर, मेरी आवाज आ रही है? अमिताभ जी, जैसे सर का एक लेक्चर और कराइए, क्योंकि ये बड़ा इम्पोर्टेंट विषय है. और हम संभव जैसे DDT एक्यूमुलेशन होना और जेनेटिक इंजीनियरिंग से कुछ चेंजेस आना बिल्कुल डिफरेंट चीजें हैं. कभी और जैसे हार्मोन्स में कुछ चेंजेस हो जाते हैं, वो जेनेटिक नहीं है. तो इस पे एक लेक्चर और भी करवाइए सर का. हाँ, गोपाल जी से रिक्वेस्ट है कि 16 तारीख का समय हम लोगों को, 16 को सैटरडे को हम लोग को समय. ठीक सर, हम 4 तारीख को जाएंगे वहाँ बारडोली गांव से, दरभंगा से, और फिर उसके बाद वहाँ का शेड्यूल देख के आपसे, अमिताभ सर, हम आपसे बात कर लेंगे, है ना? हाँ हाँ, बहुत अच्छा लगा. हम लोग जीन के बारे में जाने, हम लोग उसके मॉडिफिकेशन के बारे में जाने, मॉडिफाइड जेनेटिक फूड के बारे में जाने, और उसके यूज के बारे में जाने, उसके अब्यूज के बारे में जाने, उसके लिए क्या प्रिकॉशन लेना इसको समझे, और हर तरह से हम लोगों को जिसका बारे में कुछ भी आइडिया नहीं था, बहुत कुछ हम लोग को जानने और सीखने को मिला. और विद्यानाथ झा के प्रश्न से हम लोग डिफ्रेंसिएशन भी समझे, कि उन्होंने जो प्रश्न पूछा था उनका कंसेप्ट किस तरह से जेनेरिक कोड से मतलब अलग है. ये सब आपने बहुत अच्छी तरह से, बहुत क्लियर ढंग से बताया, और आपके आपका भी ज्ञान इस क्षेत्र में अस्मरणीय है. और मतलब मैंने जो उसकी जितनी प्रशंसा की जाए कम है, और जोशी जी ने जैसा रिक्वेस्ट किया उस हिसाब से मैं आपके अगले क्लासेस भी मैं सुनना चाहूंगा, और हमारे सारे लोग भी सुनना चाहेंगे. ऐसे तो शुरू शुरू में 30 आदमी इकट्ठा हो गए थे, लेकिन धीरे धीरे पॉपुलेशन कम हुआ, लेकिन हमने कम से कम 200-300 आदमी को कवर किया था. लोगों को इंटरेस्ट होना चाहिए ये नए सब्जेक्ट को जानने के लिए. इसकी रिकॉर्डिंग विनय शुक्ला जी करेंगे, और विनय शुक्ला जी को बहुत बहुत धन्यवाद. और हम लोग फिर इसके रिकॉर्डिंग को भी सुनेंगे, तो बहुत सारा नॉलेज होगा. अब मैं अपने चंद्रेश्वर खान साहब के विदाई अमृत वचन सुनना चाहेंगे, और उनका आशीर्वाद लेना चाहेंगे, क्योंकि समय 9:20 हो गया है, और हमारे अभी भी बहुत से लोग सुन रहे हैं बहुत ध्यान से. और रहीम शेख जी, आप आए हैं बहुत दिन बाद, लेकिन अपना प्रश्न भी पूछा करिए. तो हम विनय शुक्ला जी, आप भी प्रश्न पूछा कीजिए. चंद्रेश्वर खान साहब, एक मिनट. अमिताभ जी, शैलेंद्र श्रीवास्तव साहब का भी बहुत एक लेक्चर वाटर पे और जल जीवन मिशन पे, और नागेश झा जी का जो है क्वांटम फिजिक्स पे भी करवाइए, है ना? धन्यवाद. तैयारी कर रहा हूँ. नागेश झा जी, शैलेंद्र श्रीवास्तव जी ने अपना समय दिया है वाटर एंड सैनिटेशन पर, और उनका हम 8 तारीख को रखेंगे, 8 जून को रखेंगे, और 9 जून को एक लेक्चरर मिल गए हैं. और इसके बाद हम शैलेंद्र श्रीवास्तव जी से रिक्वेस्ट करेंगे कि अगला कुछ स्पिरिचुअल है और ब्रह्म समाज में एंजॉय योर लाइफ. अभी आए थे स्पेशल, हम लोग के ग्रुप में आए थे अभी स्पेशल कमिश्नर कॉमर्शियल टैक्स सुबोध राम जी बोलेंगे, जो ब्रह्म कुमारी समाज से हैं. तो उसमें हम शैलेंद्र श्रीवास्तव जी को फिर से स्पेशल गेस्ट बनाना चाहेंगे, उनकी सहमति चाहेंगे, और 9 तारीख को उनका वाटर सैनिटेशन पर सुनेंगे. ये 2 सहमति हमें श्रीवास्तव जी दें. श्रीवास्तव जी ये 2 बात की सहमति हमें दें. जी जी सर, आपका आदेश है. हाँ,
स्वर्ण जी सिंह को भी मैं रिक्वेस्ट कर लूंगा, देशमुख जी को भी रिक्वेस्ट कर लूंगा, और ये कॉमर्शियल टैक्स कमिश्नर हैं और बहुत अच्छा और बहुत सुलझे, और जो बोलते हैं उस तरह से आचरण भी रखते हैं, बाहर में कुछ नहीं खाते पीते और एकदम संत की तरह रहते हैं, ऑफिस में भी किसी का कोई चीज नहीं छूते हैं। हमारे कैंटीन में जब हमारे ट्रेनिंग के लिए आते थे तो कैंटीन में भी नहीं खाते थे कि मैं दूसरे का खाना नहीं खाता हूँ, इतना ज्यादा सात्विक। पहले तो हम अपने आप को ऐसा समझते थे, लेकिन ये हमसे भी ज्यादा सात्विक हैं और बहुत ज्यादा धर्म से नियम से चलते हैं, बाहर का कुछ नहीं खाते और कुछ फल फूल ले आ करके फल फूल पर ही रहते हैं। उनके बात को हम लोग सुनेंगे, वो योगा से हाउ टू एंजॉय योर लाइफ ये इस पर बोलने वाले हैं, और फिर उसके बाद इनका भी है, दो तारीख को इनका है, सुनील ढापटे जी बोलेंगे रोल ऑफ इवैल्यूएशन ऑफ ट्रेनिंग इन ट्रेनिंग वर्ल्ड, रोल ऑफ इवैल्यूएशन ऑफ ट्रेनिंग, इवैल्यूएशन ऑफ ट्रेनिंग पर वो बोलेंगे। इवैल्यूएशन दो पार्ट का होता है, असेसमेंट एंड इवैल्यूएशन। असेसमेंट में हम लोग देखते हैं कि वेदर ट्रेनिंग वाज इफेक्टिव और नॉट, द पर्पज फॉर विच ट्रेनिंग वाज कंडक्टेड वाज अचीव्ड और नॉट, और इवैल्यूएशन पर देखेंगे कि वेदर द कॉस्ट इनकर्ड इन एनी ट्रेनिंग इज लेस देन द बेनिफिट डिराइव्ड फ्रॉम द ट्रेनिंग और नॉट, ये बात पर वो डिस्कस करेंगे। ये सारी बातें पक्की हो गई हैं। 9 तारीख को हम शैलेंद्र श्रीवास्तव साहब को सुनेंगे, और हम अगले सप्ताह भी स्वर्णजीत सिंह से रिक्वेस्ट करेंगे, वो हमारे चीफ गेस्ट रहेंगे, शैलेंद्र श्रीवास्तव जी हमारे स्पेशल गेस्ट रहेंगे, और फिर 9 तारीख को चीफ स्पीकर रहेंगे हमारे श्रीवास्तव साहब, और जो बहुत अच्छे पॉजिटिव और बहुत जानकार हैं, तो चंद्रेश्वर खान साहब और श्रीवास्तव साहब को बहुत बहुत धन्यवाद, और उन्होंने बहुत अच्छा, गोपाल जी आपको जितना भी धन्यवाद दें कम है, और आप मतलब आप भी ज्ञान की दुनिया में एक अद्भुत व्यक्तित्व तो हैं, आज आपने इसको सिद्ध कर दिया, और आज आपकी रिकॉर्डिंग भी जो होगी वो बहुत सारे लोग देखेंगे, जो लोग नहीं आए हैं उन लोगों को भी हम फिर यशडा में भी फोन करेंगे, तो यशडा के लोगों ने ज्वाइन क्यों नहीं किया, तो फिर इसमें से कोई लोग होंगे तो हम मिलेंगे। हाँ, दरभंगा के नागेश झा जी हैं, और विद्यानाथ झा जी भी आए थे, डॉक्टर विद्यानाथ झा जी भी आए थे, लेकिन फिर वो ट्रेन में होंगे आज सर, वहां से वो आ रहे हैं। गोपाल जी जाते जाते एक बहुत मजेदार बात कह रहा हूँ, आप इसमें हंसी भी है और ज्ञान भी है, एक संसार में एक ऐसा भी आम का वैरायटी है जो 3-4 लाख रुपए केजी है, वो मतलब, और आई एम सॉरी टू शेयर विथ यू, केजरीवाल जी वही आम खाते हैं जो जेल में खा रहे थे। थैंक यू। अच्छा, और चंद्रेश्वर खान साहब की अमृत बानी। बहुत बहुत धन्यवाद नागेश ने जो अंत में कहा है, कई दफा हम लोग आम नहीं दाम खाते हैं, लेकिन ये लोगों की अपनी इच्छा है। अब मूल चीजों पर हम लोग आए, गोपाल जी आपको बहुत बहुत, डॉक्टर गोपाल जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद, और आप किसी तरह से यशस्वी हो, और जैसा कि दोस्ती साहब ने कहा और अमिताभ जी ने आपसे डिस्कस किया कि आपको हम लोग अधिक देर तक अधिक दिनों तक सुनना चाहेंगे, क्योंकि यहाँ तो समय की सीमा होती है, लेकिन 2-3 अमिताभ जी एक सीरीज बना है, क्योंकि आपको बहुत कुछ कहना है, और जिनके पास में ज्ञान है वो ज्ञान का ट्रांसफर ऑफ नॉलेज इज वेरी वेरी इम्पोर्टेंट, एंड यू आर विलिंग टू गिव। देखिएगा कि कई लोगों के पास में होता है, लेकिन यदि वो देना नहीं चाहता है तो वो दे नहीं पाता है, तो जो देने वाला है वो दाता होता है। दान सबको आता है, कोई नादान नहीं है, लेकिन ज्ञान दान जो है
वो अपने आप में अभूतपूर्व है, बिल्कुल इसका ना आदि है ना अंत है, ये अपने आप में अनंत। तो आप अनंत की उस यात्रा पर आपका स्वागत है, वंदन है। और मैं आपके पूरे टॉक के दरमियान आपको डिस्टर्ब नहीं करना चाहता था कि कलम काटना जो होता था, क्योंकि आप दरभंगा का नाम आपने कई दफा लिया, क्या आप दरभंगा से हैं? आप दरभंगा के हैं? जी सर, हाँ, जी सर, हाँ, वो दरभंगा के हैं। दरभंगा सहोरा गांव है मेरा, मैं गांव में हूँ, सहोरा है आनंदपुर के पास। हाँ, तो दरभंगा के चूंकि यहाँ देखो चरिंदर जी का हम धन्यवाद दीजिए, बाकी लोग बुझ थे कलम काटना है, तो जाने की यहाँ सुन लिए कि नहीं? कलम कलम अंग्रेजी में ग्राफ्टिंग कहे छे, सुनने छे, सुनने छे ना जी जी। आम में खास करके आम में ये किया जाता था, आम में किया जाता था, और उससे मालदा आम में, हाँ उससे वैरायटी बढ़ती और नए नए किस्म के होते थे। दुनिया की जरूरत है उसको भी देखना है, और किस कीमत पर हम कर रहे हैं उसको भी देखना है। अपने बहुआमी तरीके से चीजों को लिया और समग्रता में लिया, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और आप इसी तरह से शोध और विकास में लगे रहें ताकि भारत जो अब अपने नए स्वरूप में आया, कुछ भी भारत के लिए जो अभी आधुनिक युग में हो रहा है वो नया नहीं है, लेकिन हमारा भूल जाना हमारी सबसे बड़ी इसे तेजी से आत्मसात किया जा रहा है, तेजी से अब बोला जा रहा है, वो लोग भी बोल रहे हैं जो रोकते। तो आप जैसे युवा जो हैं इस देश की एक खास संपदा है, तो मैं सारी चीजों को लेते हुए अपने जो दिया और आपके देने की जो आकांक्षा है वो बड़ी ही प्रेरणामय है। मैं बहुत बहुत धन्यवाद अमिताभ जी को देता हूँ कि वो मेधा को खोजते रहते हैं, हंट करते हैं, हेड हंटर हैं, टैलेंट हंटर, और सर्वोत्तम जो समाज को दिया जा सकता है उसके लिए वो एक ब्रिज का, एक सेतु का काम करते हैं। तो ये ज्ञान सेतु जो बन रहा, जो बन गया है, उसके जो आप जैसे मनीष जी हिस्सा हुए, बहुत अच्छा है सर, ये बहुत जरूरी है। बहुत बहुत धन्यवाद। क्योंकि समय हो गया है अधिक, इसलिए आज इसको नहीं आगे बढ़ा रहे हैं, लेकिन इस यलंत की यात्रा में हम लोग शामिल हों, आगे बढ़ते रहें, और आपको छोटी सा आशीर्वाद बहुत बहुत कि आप किसी तरह से उत्तरोत्तर ज्ञान का वृद्धि करें, बस आशीर्वाद देते रहें, प्रयोग करें, प्रयोग करें, उपयोग करें, सहयोग करें, और चीजों को आगे बढ़ाएं। बहुत बहुत धन्यवाद सबों को। और जो अंत तक जो इतने लोग बैठे हुए हैं, हम 8 के करीब हैं या 9 हैं, जो भी हैं, ये अनोखे लोग जीविता और ज्ञान की वृत्ति जब बढ़ती है तो हमारा अध्यक्षता है अपने आप अधिक बढ़ता है। विद्यानाथ को हम बहुत धन्यवाद देंगे, थैंक यू सर, थैंक यू, प्रणाम सर, गुड लगे कि उन्होंने बहुत आपसे प्रश्न किया और बड़ी मैं आकर्षक नजरों से देख रहा था इनकी भी जिज्ञासा को, क्योंकि यदि हम लाश बने रहेंगे तो मैं हमेशा बोलता हूँ कि लाश के आगे में सौ लगा दी तो सब बनता है तलाश। और पूछने से घबराने की जरूरत नहीं है। जापान आज जहां है वहां के मनीषी लोग बोलते हैं टू आस मे बी ए मोमेंट से बट नॉट टू आस
एंड रिमेन इग्नोरेंट कैन बी ए लाइफ लॉन्ग। पूछना क्षण भर के लिए कई दफा सर्प जैसी चीज लगती है, लेकिन नहीं पूछना और अनजान बने रहना जिंदगी भर के लिए सर्प की बात है। जिसे हम जान सकते थे उसे हमने जानने का प्रयास नहीं किया। तो अमिताभ जी, इन्हीं शब्दों के साथ साधुवाद, धन्यवाद, और रहे हम लोग आवाज और मिले तब तक, जब तक गोपाल जी जैसे मनीषी, आधुनिक मनीषी चीजों को देना चाहते हैं, और इनकी ललक, इनकी कथक को सलाम। बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए सादर परिणाम खान साहब को चरण। दो रोटी है, छोले भी है, छोले भी जरा से तीन रोटी ना, एक शायद और सब्जी, इसकी वजह से थोड़ी गर्मी सब्जी।